السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Let's start إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فأما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن شاء الله هم آج کریں گے سورة الهمزة اور اس کی تفسیر اور اللہ کرے کہ اللہ تعالی ہمارے وقت میں برکت دے اور ہم آج کے دن میں سورة الهمزة کمپلیٹ کر لیں سورة الهمزة کے 9 آیات ہیں صرف انشاءاللہ لیکن تفسیر اسی طرح ہے اللہ تعالی ہمیں آسانی دے سمجھنے کی سمجھانے کی اور ریٹین کرنے کی بسم اللہ الرحمن الرحیم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہمیں سورة الهمزة کی تلاوت سنی اللہ تعالیٰ کہتا ہے تباہی ہے ہر اس شخص کے لیے جو منہ در منہ لوگوں پر تان اور پیٹ پیچھے برائیاں کرنے کا خوگر ہے جس نے مال جمع کیا اور اسے گن گن کر رکھا وہ سمجھتا ہے کہ اس کا مال ہمیشہ اس کے پاس رہے گا ہرگز نہیں وہ شخص تو چکنا چور کر دینے والی جگہ میں پھینک دیا جائے گا وہ شخص تو چکنا چور کرنے والی جگہ میں پھینک دیا جائے گا اور تم کیا جانو کہ کیا ہے وہ چکنا چور کر دینے والی جگہ اللہ کی آگ خوب بھڑکائی ہوئی جو دلوں تک پہنچے گی وہ ان پر ڈھانک کے بند کر دی جائے گی اس حالت میں کہ وہ اونچے اونچے ستونوں میں گھرے ہوئے ہوں گے سبحان اللہ آپ کو صرف یہ بتا دوں کہ سورۃ الہمزہ مکی سورہ میں سے ہے ٹھیک ہے اور یہ انہی شروع کی سورتوں میں سے ہے مکی سورتوں میں سے ہے ٹھیک ہے اور اس پہ کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے تمام مفسرین کی اس میں متفق رائے ہے کہ دس از مکی سورہ اور اس میں چند ایسی اخلاقی برائیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے جاہلیت کے معاشرے میں جو لوگ بہت زر پرست اور مالداروں کے لیے جو بہت زیادہ مال پر اور اولاد پر صرف توجہ نہیں دیتے تھے اس پر فخر کرتے تھے اور ان کی ساری جد و جہد واز ٹو کلیکٹ ویلتھ اینڈ ٹو ہیو مور چلڈرن کیونکہ اس زمانے میں ہمارے زمانے کی طرح نہیں تھی تھنکنگ اس زمانے کی تھنکنگ یہ تھی کہ جو زیادہ اولاد والا ہے وہ زیادہ سکسیزفل ہے اور یہ بات میں نے سورۃ سبا میں آپ لوگوں کو ڈیٹیل میں سمجھائی تھی کہ ٹو ہیو مور چلڈرن از لائک ہیونگ مور مین پاور ہیونگ مور پیپل ٹو سپورٹ یو
It also makes the community stronger when you have more children. So basically, उस जमाने में लोगों की तवज्जो यही होती थी कि खूब सारा माल जमा करें, एक एम्पायर बनाएं अपना, बहुत सारे बच्चे पैदा करें और उन बच्चों के लिए वो एम्पायर छोड़ा जाए, ठीक है। और यौम जहालत में आपको पता है कि औरत को कोई तवज्जो खास दी नहीं जाती थी और उनका यही था, वो माँ ने इतने सारे बच्चे पैदा किए, पाले, बड़े किए, उसको उठा के फेंक दो, सब कुछ बच्चों के लिए दिया जाए, बच्चे खूब सारे पैदा किए जाएं और जो माल और जायदाद है सब बच्चों में तकसीम की जाए। बच्चों में भी ज्यादा तवज्जो थी बेटों के अंदर और इस तरह से ये इस पर्टिकुलर बात के लिए अल्लाह ताला हमें इस सूरा में कुछ बताना चाहते हैं। अब आप देखेंगे कि जो जो मक्का के दौर की जो खामियां थी, ठीक है, उसको अल्लाह ताला ने, आप देख रहे हैं पिछले कितनी सूरों से अल्लाह ताला ने उसी पर तवज्जो और गौर किया है, ठीक है। तो ये तो मुझे आपको ये बताना था अबाउट द बैकग्राउंड और द हिस्ट्री और दिस अबाउट द सूरत अल हुमज़ा। अब द वर्ड हुमज़ा कम्स फ्रॉम द फर्स्ट आया ऑफ द कुरान ऑफ दिस सूरा, वैलुल्लि कुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा, तो उधर से हुमज़ा लेकर और उन्होंने सूरे का नाम या उन्वान बना दिया। और असल में इसका मेन टॉपिक इज हुमज़ा और अब हम इसको समझेंगे इंशाल्लाह वर्ड बाय वर्ड, ताकि हमको अच्छी तरह से जहन नशीन हो जाए, जैसे सूरत अल असर में कैसे हमारे जहन नशीन हो गई एक एक बात, ठीक है। इसी तरह हर सूरा को जब मैं आपको समझा रही होती हूँ, इतना स्ट्रेस कर रही हूँ आपके सामने हर वर्ड का, ताकि हर वर्ड अच्छी तरह से जहन नशीन हो जाए। अगली बार जब आप ये सूरा अपने अपनी नमाज में पढ़ें तो आपके जहन में ये सारी बातें जो मैंने आपसे की वो आपके जहन में आए, आपको सब याद आए दुरे शवार ने हुमज़ा और लुमज़ा के बारे में क्या बताया था, आपके जहन में ये सब आएगा इंशाल्लाह। अब कनेक्शन देखते हैं हम सूरह तकासुर से। सूरह तकासुर में अल्लाह ताला ने किस चीज का जिक्र किया था, ठीक है, अच्छी तरह जहन नशीन कराया था मैंने आपको तकासुर। एक एक बात याद रखें, जब सूरह तकासुर वर्ड सुने ना, अक्सर बस बहुत ज्यादा की तलब करना, बहुत ज्यादा चाहिए, और चाहिए और चाहिए, एक है तो दो चाहिए, दो है तो चार चाहिए, ये और की तलब, ग्रीड, ठीक है। तो ये आपकी सूरत अल तकासुर का जो मफहूम है, निचोड़ है, वो यही था, द ग्रीड, और की तमन्ना करना कि इतना कसीर जमा कर लूं मैं, कसीर उल माल हो जाऊं, और इट्स नेवर इनफ, ओके, आपको जितना मिलेगा आपको उससे थोड़ा सा ज्यादा और चाहिए, ठीक है। तो ये सूरह तकासुर था। जब अल्लाह ताला ने सूरह तकासुर में इस बात का जिक्र किया कि इंसान पूरी जिंदगी जिद्दोजहद करता है, उसकी सारी तगोदौड़ दौड़ धूप किस चीज पर है, मुझे और मिले, मुझे और मिले, मुझे और मिले, अब वो ये सोचता है सूरत अल असर में, जस्ट वन सेकेंड, तो हम बात कर रहे थे तकासुर की, और सूरह तकासुर में अल्लाह ने जिस तरह ग्रीड की बात करी, उसके बाद सूरत अल असर आती है। उसमें अल्लाह ताला हमें क्या बताना चाहते हैं कि जैसे तकासुर में बताया कि इंसान ग्रीडी हो गया है, जमा कर रहा है सिर्फ पैसे और इसकी तरफ तवज्जो दे रहा है, उसके बाद उसके बाद अल्लाह ताला सूरत अल असर में क्या बताता है, इन्नल इंसान लफी खुसर। अब इसने सॉरी इसने इतनी जायदाद माल जमा किया, इतनी औलाद पैदा की, उस औलाद में भी इन्वेस्ट कर दिया, एंड डिस्पाइट दैट इन्नल इंसाना लफी खुसर, ये सारा का सारा नुकसान में चला गया। तो क्या बात है ये,
So what is it? Why? और वो जब अल्लाह ताला बताता है कि इन्नल इंसान लफी खुसर, पूरा इंसान नुकसान में चला गया, और अल्लाह ताला सूरत अल हुमजा में कनेक्ट करता है कि उस नुकसान के क्या नताइज होंगे। दुनिया का नुकसान तो आप देखते हैं कि क्या हुआ, लेकिन यहाँ अल्लाह ताला ने जिस तरह से सूरत अल असर में बताया कि ये नुकसान वो है जो आप देखेंगे नहीं दुनिया में, और ये आखिरत का नुकसान है। अब आखिरत का क्या नुकसान है, हाउ बैड इट इज, हाउ बैड इट कैन गेट, द वर्स्ट सिचुएशन अल्लाह ताला बताएगा आपको सूरत अल हुमजा में। और आपको ये बताना चाहती हूँ मैं कि सूरत अल हुमजा इस कुरान की आखिरी सूरा है जिसमें कयामत और उसकी हवलनाकियों का जिक्र है। इसके बाद और कोई सूरा में कयामत और उसकी हवलनाकी का जिक्र नहीं आएगा। सूरत अल हुमजा लास्ट सूरा है इस कुरान में, अल्लाह ताला ने इसको यहाँ प्लेस किया है, और ये वो लास्ट सूरा है जिसमें सबसे बदतरीन जो जगह जहन्नुम की है और जो सजा जहन्नुम में है उसका जिक्र किया गया है। द वर्स्ट द वर्स्ट द वर्स्ट, ठीक है। और इधर लाकर इसका जिक्र कर दिया, जबकि आपको मैं कह रही हूँ तकासुर से असर तक, ग्रीड से लॉस तक, और लॉस से उसके नताइज तक हम अब आए हैं, ठीक है। और सूरह हुमजा में जब अल्लाह ताला बताता है कि क्या नताइज होंगे ऐसे लोगों के, किस तरह वो लॉस में चले जाएंगे, किस तरह वो हमेशा हमेशा के लॉस में चले जाएंगे, वो किस किस्म का लॉस है, इन्नल इंसान लफी खुसर तो बता दिया अल्लाह ने सूरत अल असर में। और कौन कौन इस लॉस में जाएगा, जिन्होंने ईमान नहीं लाए, अमल साले नहीं किए, सबर से काम नहीं लिया और हक की बात नहीं की, ये सारे के सारे खसारे में चले जाएंगे। खसारे का जिक्र नहीं है, इसको कनेक्ट करेगा सूरह हुमजा, वो कौन सा खसारा है जिसका जिक्र सूरत अल असर में किया, कि इतनी बड़ी बात है कि हमेशा हमेशा का नुकसान उठाएगा वो बंदा, तो किस किस्म का नुकसान। ऑफ कोर्स नुकसान मींस यू लॉस्ट व्हाटएवर यू गेन्ड एंड व्हाटएवर वेल्थ यू एक्युमुलेटेड, हाउ मेनी चिल्ड्रन यू रेज्ड एंड हाउ प्राउड यू वर अबाउट ऑल दोस चिल्ड्रन, और तुमने इतना अपना एम्पायर खड़ा कर दिया और सब का सब पानी मलिया मेट हो गया, ठीक है। तो व्हाट इज दिस लॉस, व्हाट इज द नेचर ऑफ दिस लॉस, ये कितना ज्यादा इस नुकसान की क्या डिटेल्स है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो आज हम करेंगे सूरत अल हुमजा में। और आफ्टर दिस अल्लाह ताला डस नॉट टच द टॉपिक ऑफ आखिरा एंड इट्स हवलनाकियां, उसके जो खतरनाक डिटेल्स हैं वो आज आपको मिलेंगे, ओके। सुभान अल्लाह। और so this is the last surah that is basically dealing directly about hellfire, jahannam, aakhirat ki jo sakhtiyan hain wo, theek hai। ab hum aate hain iski tafsir ki taraf, theek hai। iska first word hai wailulli kulli humazatil lumaza, ye first line hai iski, first aaya hai, this is going to take some time, okay, we will go with whale first। अच्छा, हमने whale word कुरान में और भी जगह पढ़ा है ना, ये word हमने basically this word यहाँ पे तो लिखा है तबाही है, but basically it's this word means generally a very generic translation, पहले मैं दूंगी फिर इसको detail में समझाऊंगी, लेकिन वेल कहते हैं किसी को बद्दुआ देना, किसी को कोसना, ठीक है। और आपको ये समझाना चाहती हूं, एक होता है इंसान का कोसना, आप किसी को कोस दे वो एक किस्म का कोसना होता है, ठीक है, एंड दैट्स डेंजरस, बिकॉज अगर आपने किसी को कोसा है, और कोसने का रूल है, कर्स का एक रूल है, अगर आप किसी को कोसेंगे या कोई आपको कोसेगा, जब वो कर्स निकलती है उस इंसान के मुंह से तो वो जाती है सीधा उसके पास जिसको आपने कोसा है, फिर वो अल्लाह से इजाजत लेती है कर्स कि क्या मैं इसे स्ट्राइक करूं, मुझे भेजा गया है,
और अगर अल्लाह से उसे परमिशन नहीं मिलती तो वो राइट जाती है, लेफ्ट जाती है, और उसके बाद वापस जाके उस इंसान को अटैक करती है जिसने अपने मुंह से उस कर्स को निकाला था। तो वन हैज टू बी सो सो केयरफुल नॉट टू कर्स एनीबॉडी। हाँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर्स किया उनको किया हु डिजर्व द कर्स, देन यू नो दैट ही डिजर्व द कर्स, द कुफार, द मुशरिकीन हु वर एब्सोल्युटली ज़ालिम ऑन नबी सल्लम, ही डिड कर्स देम एंड द कर्स अटैक्ड एंड इन्फ्लिक्टेड अपॉन देम बिकॉज दे वर राइटली डिजर्विंग दैट कर्स। सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल अबाउट, ठीक है। ये तो एक कर्स है जो इंसान किसी को देता है, एक कर्स होती है जो जो एंजल्स देते हैं, एंड वी हैव टू बी वेरी वेरी केयरफुल अबाउट दैट ऑल्सो, ठीक है। आई कम टू दैट, लेट मी स्टार्ट विथ वेल एंड कर्स की बात कर रही हूँ मैं आपको। बात यहाँ ये है कि ये आयत को मैंने, ये सूरा को मैंने क्यों कहा कि ये वर्स्ट पनिशमेंट बता रहा है अल्लाह ताला, वर्स्ट वर्स्ट पनिशमेंट बता रहा है इस पर्टिकुलर सूरा में, और इसको लास्ट में रखा है, इसके बाद इसका कोई जिक्र नहीं आएगा। इसके बाद की आयतों में इतनी सख्त हवलनाकी, कयामत की और जहन्नम की इसके बाद नहीं आएगी। अच्छा, इधर अल्लाह ताला कहता है, अगर आप देखेंगे कि मैं इसको वर्स्ट क्यों कह रही हूं, अल्लाह ने यहां पे जहन्नम का जिक्र जब किया है तो नारुल्लाह कहा है। आप ये देखिए कि कहीं अल्लाह ताला ने उसका जहन्नम को कहा है या जहन्नम की सजाओं को कहा है अजाबुल हरीक एंड अजाबुल सईर, ठीक है। जहन्नम के कई तरीके बताए उसने, लेकिन यहाँ अल्लाह ताला ने कहा है कि इन जहन्नमियों के लिए नारुल्लाह, नारुल्लाह यानी अल्लाह की बनाई हुई आग। देखिए, एक आग वो है जो मैं लगाऊंगी, एक आग वो है जो कोई एक्सपर्ट आके लगाएगा, एक आग वो है जो क्रिएटर आके लगाने वाला है। हाउ मच दहशत यू शुड फील इन योर हार्ट कि ये वो आग है जो द मोस्ट परफेक्ट क्रिएटर वो इस आग को लगाएगा। आप उसकी शिद्दत सोचिए, इसका इफेक्ट सोचिए, और इसका और कहीं जिक्र नहीं। नारुल्लाह, ये अल्लाह की लगाई हुई आग होगी, यानी दिस आग को अल्लाह ताला ने अरेंजमेंट किया है ऐसी आग का, द वर्स्ट ऑफ इट्स काइंड, ये अल्लाह की बताई हुई और कमांडेड फायर होगा, स्पेशल काइंड। ओके, अब वो कितना स्पेशल होगा और उसकी क्या असरात होंगे हम उस पर आएंगे, लेकिन आपको सिर्फ ये बताना है कि वाई दिस इज वेरी सिवियर एंड इंटेंस सूरा, और इसमें सोशली एक सोशल यू नो एक कैरेक्टरिस्टिक है। बेसिकली अगेन देर इज अ सोशल रिफॉर्म इज वेल इन दिस सूरा, कि यहाँ पे हमारे अंदर एक खामी है जिसको अल्लाह ताला सुधारना चाह रहे हैं, सही करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो वो अल्लाह ताला किस तरह सही करेंगे वो बता रहे हैं, ठीक है। एक सेकेंड, ओके। सो इसका मतलब ये है कि दिस पर्टिकुलर फायर, ये जो आग है स्पेसिफिकली, इट्स इनकम्पेरेबल, ये किसी आग से आप कंपेयर कर ही नहीं सकते। ऐसी कोई आग है ही नहीं जो इससे ज्यादा हो, ये सबसे वर्स्ट आग होगी और ऐसी कोई आग बनी ही नहीं है, ठीक है। तो इट्स एन इनकम्पेरेबल फायर, स्पेशल अरेंजमेंट बाय अल्लाह सुभाना व तआला, ये समझ लें, ठीक है। ओके, सो अल्लाह ताला इन वैलुल्ले कुल्ली हुमजते लुमजा इस सूरा में वार्निंग दे रहा है इंसानों को। अच्छा, अब इस सूरे को मैं अक्सर बहुत घबराती हूँ कभी कभी इसको नमाज में पढ़ने के लिए, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज में ये पढ़ा करते थे। तो कल रात को मैं ये सोच भी रही थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
मगरिब के नमाज में अक्सर ये सूरा क्यों पढ़ते थे? आपको पता है मगरिब का वक्त अक्सर लोगों के लिए इट्स अ डल मोमेंट। मैंने अक्सर लोगों से सुना है कि मगरिब में वो डल फील करते हैं, एक अजीब मेस्मराइजिंग माहौल होता है, सूरज डूब रहा होता है और आसमान में शफक होती है, एंड यू स्टार्ट फीलिंग द नाइट हैज फॉलन, उजाला चला गया है, दिन खत्म हो गया है। कुछ लोगों को सुकून मिलता है इस टाइम पे, कुछ लोग इस टाइम पे सोचते हैं, कुछ लोग इस टाइम पे मेडिटेट करते हैं। इट्स द शिफ्ट फ्रॉम डे टू नाइट, ठीक है। और आपको ये बताना चाह रही थी मैं कि मैं ऐसे सोच रही थी कि ऐसे टाइम पर टू रिमाइंड वन सेल्फ व्हाट आई हैव डन फॉर द होल डे, कितना हुमजा किया, कितना लुमजा किया और क्या इसके बदले में मैंने कमा लिया, इसकी सोच आनी चाहिए। बस ये मुझे स्ट्राइक किया, बट दैट्स माय ओन फीलिंग एंड ओपिनियन दैट आई हैव शेयर्ड विथ यू अबाउट दिस सूरा, बिकॉज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूज्ड टू रिसाइट इट इन मगरिब। तो मैं ऐसे ही सोच रही थी कि वो खुद को भी रिमाइंड कर रहे थे और दूसरों को भी रिमाइंड करा रहे थे कि इस वक्त सोचने की बात है, शाम ढल गई, दिन गुजर गया, आपने क्या किया, कितना ये सब काम किया। क्योंकि एक बहुत बड़ी इसमें वार्निंग है, जैसे सूरत अल-असर में थी इन्नल इंसान लफी खुसर, इधर भी लिकुल्ली है। सो वी हैव टू अंडरस्टैंड दिस इज फॉर ऑल मैनकाइंड, कुल्लू मैनकाइंड, कुल्लू इंसान, लिकुल्ली। तो वही सूरत अल-असर वाली बात, इन्नल इंसान था वहां कि हर इंसान, लफी खुसर खसारे में चला गया, यहाँ है लिकुल्ली, जितने लोग हैं जो ये काम करते हैं, ठीक है, तो उनके साथ अल्लाह ताला ने उनके लिए क्या रखा है वो अल्लाह ताला यहाँ बताएंगे। अच्छा, अब वैल वर्ड, द वर्ड अबाउट कर्स, इट इज कम इन कुरान अबाउट 27 times। आपको पता है कि वैल मीन्स तबाही, डिस्ट्रक्शन, यहाँ जैसे इन्होंने तफसीर में मफहूम में लिखा है तबाही, डिस्ट्रक्शन, बस ख़त्म हो जाना, किसी चीज़ का तबाह हो जाना, बर्बाद हो जाना, बर्बादी, ठीक है। तो यह है वैल, इट्स अ कर्स। आपको पता है सूरह मुरसलात अलोन में अल्लाह ताला वैलुन लिल मुकज़्ज़िबीन, आपको मैं करा चुकी हूँ, 10 times आया है उस सूरा में अलोन, वैलुन लिल मुकज़्ज़िबीन, कर्स अपॉन दोस हु डिनाइड, मुकज़्ज़िबीन जो झूठे हैं, झुठलाते हैं, जो खुद भी झूठ बोलते हैं और सच्चाई को, कुरान को, नबी को झुठला रहे हैं। ओके, सो वैलुन लिल मुकज़्ज़िबीन। फिर वैलुन लिल मुतफफ़फ़ीन, मैंने आपको सूरह मुतफ़फ़फ़ीन भी कराई, उसमें भी वैल आता है, ठीक है। तो एक और जगह वैल आता है, आई थिंक सूरह बकरा में है, जिसमें अल्लाह ताला कहता है कि कर्स अपॉन दोस वैलुन, कर्स अपॉन दोस जिन्होंने अपनी किताब, जिन्होंने अल्लाह की भेजी हुई किताब को तब्दील किया। तो ये जूज और क्रिश्चियंस के बारे में है कि जिन्होंने अल्लाह की भेजी हुई किताब को अपनी मर्जी से कुछ लिखा और तब्दील किया, उसके लिए वो कहते हैं कर्स करते हैं अल्लाह ताला उसमें उन लोगों को। लेकिन अगर आप देखेंगे सूरह मुरसलात, सूरह मुतफ़फ़ीन और यहाँ अब सूरह हुमज़ा, जिसमें वैल का वर्ड यूज हो रहा है, ठीक है, दिस इज ऑल अबाउट करप्ट पीपल। जब वैल का वर्ड आ गया ना, जब अल्लाह ताला कर्स कर रहा है ना, तो अल्लाह ताला किस चीज को कर्स कर रहा है? किसी चीज को अल्लाह ताला ने कर्स नहीं किया, आपने नोट किया? अल्लाह उन लोगों को कर्स कर रहा है जो करप्ट है, फिस्क व फजूर वाले हैं, जिनमें गलत हैबिट्स आ गई हैं, जो नहीं गिव अप कर रहे,
जो अपने आप को रिकॉग्नाइज नहीं कर रहे, पहचान नहीं रहे अपनी गलतियों को, सुधार नहीं रहे, अल्लाह ताला ने उनको कर्ज किया है। ठीक है, तो इट टॉक्स अबाउट सेम करप्ट पीपल हु हैव ग्रीड ऑफ दुनिया, जैसे तकासुर में था, हु हैव प्रॉब्लम ऑफ होर्डिंग एंड कलेक्टिंग एंड गैदरिंग, एंड दिस इज अ वीकनेस ऑफ अ ह्यूमन बीइंग, कमजोरी है इंसान की। ठीक है, और उसकी मिसाल यही है कि इंसान की ग्रीड कहाँ तक जाती है, उधर तक जाती है कि जब वो नाप तोल में अनफेयर हो जाता है, गजों में इंचे इंचे बचा लेता है, खींच के गज नापता है ताकि एक इंच कम देना पड़े और 20 लोगों के बाद वो 20 इंच जो है मुझे एक्स्ट्रा मिल जाएगा, मैं उसके एक्स्ट्रा पैसे कमा लूंगा। तोल में एक आध ग्राम बचा लेता है, और इसी तरह वो वेट्स और मेजर्स में भी बेईमानी करता है। किस लिए? ताकि मुझे वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा मिल जाए। हमने कभी नहीं सोचा उस थोड़े से एक्स्ट्रा में हम कितना सारा नुकसान कमा रहे हैं। इट्स नॉट वर्थ इट रियली। लेकिन ये डीलिंग हमारी इसी वजह से है क्योंकि जहन में ये करप्शन है कि मुझे और चाहिए, जितना मिल सकता है उतना मिल जाए, बस थोड़ा सा और मिल जाए। अब इसका जो वर्ड ये जो ओरिजिन है ऑफ वेल, पहले तो इस वेल को हम अलग अलग करेंगे, वेल एंड लाम, क्योंकि इट इज वेल लुन। ठीक है, और ये लुन इज कलेक्टेड टू, कनेक्टेड टू वेल लुन, उसके बाद हमेशा लिल मुकज़्ज़िबीन या लिल मुतफ़फ़ीन या कुछ भी आएगा। ठीक है, यहाँ हम पहले वे को देखेंगे और समझेंगे कि व्हाट इज दिस। इट इज अ कर्स वर्ड, इट इज टू कर्स समबडी, बट इफ यू पुट द वेल टुगेदर देन इट्स अ कर्स। ठीक है, अगर मैं वे के साथ लाम जोड़ती हूँ तो इट इज अ कर्स, लेकिन सिर्फ वे अगर मैं आपको समझाती हूँ तो इट इज somebody very upset, very angry, very disappointed, feeling absolutely what shall I say, बहुत नाराज है कोई आपसे, बहुत ज्यादा upset है, आपने उसको offend किया है। किसी को आप offend करेंगे तो वो कैसे feel करेगा, या आपने किसी के साथ rebel किया है वो कैसे feel करेगा? तो एक्सट्रीमली अपसेट इज वे। अब अल्लाह ताला जब ये कहता है, अभी वेल आपको मैंने समझाया, आगे मैं आपको और थोड़ा समझाऊंगी अबाउट वेस एंड वेल। लेट मी जस्ट गो टू, आपको मैंने जनरली बता दिया वेल मीन्स कर्स एंड वे मीन्स वेरी अपसेटिंग। सो समबडी इज कर्सिंग यू विथ अ वेरी अपसेट लैंग्वेज, अपसेट माइंड। एक बात होती ना कि आप किसी को कूलली भी कर्ज कर सकते ना कि जाओ दफा हो, अल्लाह गारत करे तुम्हें, ये एक तरीका है ना, मैंने कर्ज कर दिया किसी को। एक है तुम देखोगे कि तुम्हारे साथ क्या क्या होता है, तुम देखोगे क्या क्या होगा तुम्हारे साथ, तुम्हारे साथ ये होगा वो होगा, तुम्हें अल्लाह करे यूं हो जाए। बद्दुआ देना विद अ लॉट ऑफ एंगर एंड विद अ लॉट ऑफ अपसेटनेस। ओके, सो दिस इज द डिफरेंस। ऑलराइट, so we come to humaza and lumaza. mufassireen ka kehna hai ki humaza aur lumaza a very similar words. theek hai, humaza aur lumaza jo hai ye words jo hain bahut similar hain, inme zyada farak nahi hai inke meanings mein. sometimes humaza is like lumaza and lumaza is like humaza, to hum dono ko ab hum isko aur clearly samajhne ki koshish karenge. theek hai, humaza is इन्होंने देखे यहाँ पे सिर्फ ये लिखा है, हर उस शख्स के लिए जो मुंह दर मुंह लोगों पर तान और पीठ पीछे बुराइयां करने का हुगर है। humaza का मतलब है पीठ पीछे किसी को ऐसे बुराई करना
कि उसके आप धजिए उड़ा दें. इट्स नॉट अ सिंपल बुराई करना. इट्स नॉट जस्ट बैक बाइटिंग. इट इज बैक बाइटिंग इन अ वे वेर यू रियली श्रेड पीसेस ऑफ दैट पर्सन. खत्म कर दें आप उसको. उसकी ऐसी बुराई करें कि अगली बार कोई उसकी रिस्पेक्ट करेगा ही नहीं, अगली बार कोई उसको पसंद करेगा ही नहीं, क्योंकि आपने ऐसी ऐसी बातें उसकी कर दी अब उसके पीछे कि वो खत्म होके रह गया. ठीक है. और लुमजा इज टू इंसल्ट समबडी ऑन द फेस. एक तो हमारी ये एक और हमारी बहुत बड़ी बुराई है जिसको मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अक्सर लोग बहुत प्राउडली कहते हैं मैं पीठ पीछे बुराई नहीं करती हूँ, मगर देखो मैंने उसके मुंह पे जाके कह दिया, तुम तो नमाज ही नहीं पढ़ती हो, तुम तो अबाया नहीं पहनती हो, तुम्हारा तो क्या होगा पता नहीं, भाई मैंने तो जाके उसको मुंह पे कह दिया, मैं तो सबको मुंह पे कह देती हूँ. तो यू थिंक यू आर एनी बेटर? यू आर इंसल्टिंग समबडी ऑन द फेस, पुटिंग देम डाउन, कॉन्डिसेंडिंग कॉन्वर्सेशन विद देम, ट्राइंग टू यू नो ब्रेक देयर सोल. आपने उनको अंदर से तोड़ दिया, उनकी इस तरह से दो के सामने इंसल्ट कर दी या उसको मुंह पे इस तरह की बात कह दी, आपने उनको हर्ट किया है. आप यू थिंक यू आर एनी बेटर? आर यू प्राउड अबाउट दैट यू कैन गो एंड से टू पीपल ऑन देयर फेसेस, इंसल्ट देम एंड ट्राइंग टू थिंक यू आर वेरी गुड? यू डिडंट डू बैक बाइटिंग, यू वेंट एंड डिड फ्रंट बाइटिंग. सो इज इट एनी बेटर? यू हर्ट हर राइट ऑन हर फेस. That's not the way. That's not the method. And this is what Allah is saying in the Quran. There are people who are lumaza. Okay? So, now Muslims have, hum musalmanon mein ye ek buri aadat aa chuki hai. It's a deteriorating culture. Ye culture hai hum sab ka jo niche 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 gira chala ja raha hai. Theek hai? किस तरह गिरा चला जा रहा है वो मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दूंगी जो हमारे डे टू डे में फौरन आप लोगों को क्लिक करेगी. ठीक है. हम चार बहनें, चार दोस्त हैं. ओके. चार दोस्तें इकट्ठी हुई हैं या चार दोस्त इकट्ठे हुए हैं. ठीक है. और हम क्योंकि मैं बहनों से मुखातिब हूँ, पर इट डजेंट मीन कि अगर ये रिकॉर्डिंग भाई भी सुने तो उनको पता होनी चाहिए कि ये चार लोगों की बात कर रही हूँ मैं, चार दोस्तों की, चाहे वो औरतें हों या मर्द हों. अब हम चार सहेलियां बैठ के हम आपस में बात कर रहे हैं, मिले हैं, टी पार्टी है. अब एक दोस्त ने कहा कि मेरा टाइम हो गया, मुझे बच्चों को पिक करने जाना है, और वो निकली. आपको पता है कितने हम नीचे गिर चुके हैं कि जैसे ही वो निकली जो बाकी तीन हैं उन्होंने कहा बेचारी. इसके हालात आपको पता है क्या हो रहा है आजकल के साथ? ये हो रहा है. अच्छा ऐसे हो रहा है, हमें तो नहीं पता था. और तुम्हें क्या क्या पता है? ये पता है, वो पता है. उसकी सारी बात, उसकी धज्जी उड़ा दी आपने. उसके बाद तीसरी ने कहा मुझे जाना है, मेरा भी टाइम हो गया, बस मैं चलती हूँ. तो वो उठ के चली. इन दोनों ने क्या किया? उस तीसरी की बात शुरू कर दी. How awful it is. The moment you step out, people talk behind you. पता नहीं आप लोगों में से कितने लोग मेरे घर आए हैं और कितनों को याद होगा मैंने अपने दरवाजे के पास एक बोर्ड लगाया था कि when you sit in my house, don't bother to talk about yourself. Because the moment you step out, we are going to do exactly that. This is to tell people. This is how we have become. जैसे ही बंदा बाहर जाता है, आप खुद देख लीजिए अपने अपने घरों का, अपने अपने दिलों का, अपने अपने मामलों का खुद जायजा लेके देख लीजिए. आपके घर कोई आके जाता है, आप फौरन उसकी बातें करना शुरू करते हैं कि नहीं? और ज्यादातर बुराई करते हैं, अच्छाई कम होती. बहुत कम लोगों के लिए हम कहते हैं बड़े अच्छे लोग थे, बहुत अच्छा लगा इनको यहाँ पे रिसीव करके, इनको खिला के पिला के. बहुत कम हम ऐसे बोलते हैं हाँ अच्छे तो हैं, पर यू नो जो भी उन्होंने किया उनकी लाइफ में, जो भी उन्होंने अपने बच्चों के साथ किया, जो भी उसकी अपनी सास के साथ था, जो भी उसकी नंदों के साथ हुआ, वी जस्ट ट्राई टू फाइंड सम फॉल्ट्स टू पुट दैट पर्सन डाउन. ठीक है.
ये एक बहुत ही गिरी हुई हमारी सोसाइटी की गिरावट है, हमारी सोसाइटी गिर रही है, इसमें इतनी गिर चुकी है कि हम वेट करते हैं कोई जाए हमारे दरमियान से और हम उसे अटैक करेंगे। एनीवे, तो ये है कि दिस इज हाउ इट इज सो ह्यूमिलिएटिंग एंड एवरीबॉडी इज ओके एंड इट्स हैपनिंग अ लॉट। एक बात मैं आपको अभी इस वर्ड को समझाने की कोशिश कर रही थी, तो इसीलिए मैं आपको जैसे जैसे समझाऊंगी आपको मैं ये सारी बातें बताती जाऊंगी ताकि आप इसको अटैच करें। हुमजा इज नॉट अ स्मॉल थिंग, जैसे वेल इज नॉट अ स्मॉल थिंग, वी विल कम टू ऑल दैट मोर क्लियरली। ये एक लाइन इज गोइंग टू टेक मी सम टाइम, आफ्टर दैट आई विल बी एबल टू गो फॉरवर्ड। यही लाइन में हमको सारी ये टाइम हमारा निकल जाएगा, इसलिए इसको गौर से सुनिए। ये मेन बात है इस पूरे इसकी, ठीक है। अल्लाह ताला ने पांच हमारी गलतियां, खामियां, हमारी बुराइयां जो हमारे अंदर आ गई हैं, हमारा कल्चरल डिफेक्ट जो हमारे अंदर आ गया है, उसका जिक्र किया और उसकी पांच सजाएं बताई। अल्लाह ताला ने कहा अगर तुम्हारे पास ये पांच फितरत और खसलत और आदत मौजूद है तो मेरे पास उसके लिए, तुम्हारे लिए उसको रिवॉर्ड करने के लिए पांच चीजें मौजूद हैं। उस पांच का ये पांच है, इसको तुम देख लेना। तो ये मुझे आपको समझाना है कि इट इज बहुत इम्पोर्टेंट कि प्लीज इस सूरे को बहुत अच्छी तरह से समझें। इट्स अ वेरी पावरफुल सूरा एंड आई एम टेकिंग अ लॉट ऑफ एफर्ट टू एक्सप्लेन टू यू, प्लीज। सो प्लीज मेक श्योर दैट यू आर पेइंग अटेंशन, टेक नोट ऑफ इट, गो ओवर इट अगेन इफ यू हैव टू प्लीज, बट मेक श्योर यू अंडरस्टैंड एवरी वर्ड प्रॉपरली इंशाल्लाह। So Allah subhanahu wa ta'ala is talking about humaza and lumaza. Ab Allah ta'ala ne do cheeze mention ki hain, humaza aur lumaza. Aur isko Allah ta'ala ye batana chahta hai ki is do lafzon ke piche, is do buri aadat ke piche, iske under kitne log aa jaate hain. How many kind of people are captured under humaza and lumaza? ठीक है, आपको पता है कि मुफस्सरीन ने सिर्फ ये हुमजा और लुमजा में कितने लोग आते हैं, किस किस किस्म के लोग आते हैं, कौन कौन सी आदतें, कौन कौन से मामले इसके नीचे आते हैं, चार पेज की तफसील लिखी। तो आप समझ सकते हैं कि मैं उसका निचोड़ अब आपके सामने रखने वाली हूँ। सिर्फ हुमजा और लुमजा किस किस चीज को कहते हैं, कौन कौन लोग इसके अंदर आ जाते हैं, क्या इसके अंदर मैं और आप भी हैं। प्लीज जब आप ये सब सूरतें पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, हमेशा दूसरों को मत सोचें, हाँ ये सूरत उस पे उतरती है तो उस पे उतरती है, तो बिल्कुल उसी का जिक्र है। कभी अपने बारे में सोच के देखिए, क्या पता ये जिक्र आपका है और आप उस पे तवज्जो नहीं दे रहे। तो अब अल्लाह ताला इधर ये बताना चाहता है कि ये हुमजा होता कब है, ठीक है, और लुमजा वो कब होता है। और जब अल्लाह ताला हुमज लुमज दो वर्ड हैं, जब अल्लाह ताला इसको हुमज़ा लुमज़ा जब ता मरबूता लगा देता है तो इसका मतलब है ये वो काम है जो हम बहुत ज्यादा करते हैं, हमेशा करते हैं, इतना ज्यादा करते हैं कि वी कैन पुट इट दिस वे दैट हमेशा ही ये काम कर रहे होते हैं, बहुत ज्यादा हम इसमें मुलव्वस हैं। इट्स लाइक अ वेरी you know constant bad habit in us that we are not able to give up. humaza aur lumaza ka matlab hai hum humuz aur lumuz ko we do a lot and constantly we are doing it. just give me a second, azan ho rahi hai. acha to allah taala isko kyun hame ye is baat par kyun highlight kar rahe hain कि ये आदतें हम में बहुत ज्यादा आ गई हैं और हम इसको बहुत ज्यादा करने लगे हैं। अल्लाह ताला ये बता रहा है कि तुम हुमज और लुमज को इतना ज्यादा करते हो कि वो हुमजा और लुमजा हो चुका है, दैट मीन्स इट्स बिकम अ पार्ट ऑफ योर पर्सनैलिटी। देखिए कोई भी काम आप कॉन्स्टेंटली करते हैं ना, बार बार करते हैं, बार बार करते हैं, और आप अपने आप को ना करेक्ट करते हैं, ना रोकते हैं,
ना रियलाइज करते हैं, ना एक्नॉलेज करते हैं, ना गिल्टी फील करते हैं, ना रिग्रेट करते हैं, तो इट स्टार्ट्स बिकमिंग पार्ट ऑफ योर पर्सनैलिटी। फॉर इंस्टेंस, किसी को गुस्सा करने की आदत है, वो गुस्सा करता है, गुस्सा करता है, गुस्सा करता है, गुस्सा करता है, उसको गुस्सा बिकम्स अ पार्ट ऑफ हिज पर्सनैलिटी। हम उसको रिकग्नाइज करते हैं कि ये गुस्से वाला शख्स है। हम कहते हैं ये जो फला आया है ना, बड़ा गुस्से वाला शख्स है। ठीक है, टीचर्स, मेरे लिए तो बहुत ज्यादा ये बात कही जाती है, जो लोग टीचिंग लाइन में होते हैं ना, उनके बोलने का अंदाज बच्चों को पढ़ा पढ़ा के, या बड़ों को पढ़ा पढ़ा के, या जो भी अपने स्टूडेंट्स को पढ़ा पढ़ा के, एक टीचर लाइक एक एक्सेंट बन जाता है। वो जिससे भी बात करते हैं बहुत टीचर लाइक बात करते हैं। जैसे मेरी एक बहुत प्यारी दोस्त है, उसने कहा आपकी बात बिल्कुल सही है। मैं एक बार किसी लेक्चर में ये बात कह रही थी तो उसने कहा आपकी बात बिल्कुल सही है, मैं सारी उम्र टीचर रही हूँ और मेरे हस्बैंड अक्सर मुझसे कहते हैं सुनो तुम मुझसे ये टीचिंग तरीके से बात ना किया करो। क्यों पता है? क्योंकि वो आपके पर्सनैलिटी का हिस्सा बन जाती है कि एक तरीके से समझाओ, तो आप अपने हस्बैंड को भी उसी तरह समझा रहे होते हैं, बच्चों को भी उसी तरह समझा रहे होते हैं, क्योंकि आप पूरा दिन वही काम कर रहे हैं, यू बिकम परफेक्ट इन इट। इसी तरह हमेशा लोगों की बुराई करना या लोगों में बुराई ढूंढना, ये भी हमारी पर्सनैलिटी का हिस्सा बन जाता है। व्हाई डू वी से पीपल आर नेगेटिव और पॉजिटिव? कभी आपने सोचा इस बारे में कि लोग नेगेटिव क्यों हैं और कुछ लोग पॉजिटिव क्यों हैं? आपने कभी सोचा वो पैदा नहीं हुए थे नेगेटिव और पॉजिटिव? एक आदत थी उनकी, एक आदमी है जो सिर्फ बुराइयां ढूंढता है लोगों के अंदर, वो जब लोगों से मिलता है वो उनमें बुराइयां ढूंढ रहा होता है। कितने भी अच्छे हों तो वो बैठकर सस्पिशियसली उनको देखता रहता है, ये इतने अच्छे क्यों हैं, कुछ तो होगा इनमें, कोई तो बात होगी, ढूंढ रहा होता है वो इसमें से कुछ तो बुराई निकले, कुछ तो होगा, और फिर वो ढूंढ लेता है, उसे मिल जाती है। देखिए ढूंढने से तो अल्लाह भी मिल जाता है, आप बुराइयां ढूंढेंगे तो बहुत सारी मिल जाएंगी, और फिर वो उसकी आदत बन जाती है, वो उसमें परफेक्ट होने लग जाता है, और वो इतनी बढ़ जाती है आदत कि वो हर चीज में सिर्फ बुराई ढूंढता है, हर चीज में नुकसान ढूंढता है, हर चीज में फेलियर ढूंढता है, और वो नेगेटिव होके रह जाता है। बिकॉज ही इज नाउ अ पर्सन हु इम्बाइब्स नेगेटिविटी, attracts to negativity and looks for negativity in everything surrounding him, including himself. ठीक है, एक इंसान होता है उसकी आदत होती है कि कोई चीज कितना भी कोई बुरा हो वो उसे पास कर देता है, ये कह के कि इसमें फला अच्छाई तो है ना। ठीक है, वो फला है, जैसे मेरी भाई के घर एक काम करता है आदमी, कई सालों से वहां काम कर रहा है यहाँ पे दुबई में, ठीक है ना, कई सालों से उनके घर काम कर रहा है। अब वो लोगों को, उन घर वालों को भी डांट देता है, ठीक है, उनको कह देता है कि दूसरी प्लेट क्यों उठाई, उसी में फिनिश कर लो, और यहाँ क्यों रखा, या कचरा किसने फेंका। तो वो ऐसे बात करते हैं जैसे घर उसका, वो मालिक है, बाकी सब उसकी बात सुनते हैं। क्यों? क्योंकि देखें अब उसको आदत हो गई है उस घर में रहने की, उस घर को संभालने की, ही इज बिकम परफेक्ट इन इट, सो नाउ ही इज कंट्रोलिंग दैट। He doesn't know he's a servant or he's a master. He just thinks this is my responsibility and I have to do everything in a proper way. तो इंसान की personality में जो आपको जिस चीज की आदत हो, लोगों को, आपने कभी सोचा कि लोग बातूनी क्यों होते हैं? Of course, psychologically, लोग जो ज्यादा बात करते हैं ये वो लोग होते हैं जिनकी घर में कोई नहीं, तो वो बाहर लोगों को ढूंढते हैं जिनसे वो बोल सकते। खैर मैं साइकोलॉजी में नहीं जा रही, इट विल बिकम अ वेरी लॉन्ग टॉपिक, ऑल दिस इन लाइफ कोचिंग एंड साइकोलॉजी एंड काउंसलिंग, यू नो वी लर्न दैट, सो वी अंडरस्टैंड पीपल्स पर्सनालिटीज विद दैट। लेकिन हैविंग सेड दैट, जिनको बात करने की आदत होती है, अगर वो अपने आप को ऑब्जर्व ना करें, एक्नॉलेज ना करें कि वो बात करते हैं, तो उनको आदत हो जाती है। और जब लोग ज्यादा बात करते हैं तो अक्सर वो बातों में दूसरों की बातें करने लगते हैं, और जब वो दूसरों की बातें करते हैं तो हमेशा अच्छी बातें नहीं करते, और फिर उन्हें गीबत की आदत पड़ती है, और जब गीबत की आदत पड़ जाए तो फिर वो एक आपके पर्सनालिटी का हिस्सा बन जाती है। हम कह सकते हैं कि भाई फलां के साथ मुझे नहीं बिठाना, वो बैठ के लोगों की सब बुराइयां करेगी, मुझे उसके साथ नहीं बैठना। हाउ डू आई नो दैट?
because she's always doing it. ठीक है, जब वो उसके पास मुझे नहीं बिठाना, वो बहुत सवाल करती है, बहुत कुरेदती है, उसके मामले में दखल देती है, उसकी आदत बन चुकी है दूसरों के मामले का सब पता करना, वो अपने आप को कभी याद ही नहीं करती, उसकी सारी तवज्जो होती है फना के घर में क्या पका, फना के घर में कौन आया, फना के घर में कौन सी पार्टी हुई, उसका बेटा कहाँ गया, उसकी बेटी कहाँ गई, क्या कर रहा है, बाहर क्यों रहता है, घर में क्यों रहती है, सारी तकलीफें दूसरों की आपके दिमाग में, constantly you're worried and concerned about others, this becomes your personality, that you stop thinking about yourself and you're always concentrating about others. बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें करते हैं दूसरों के बारे में, ठीक है, एक खातून है, वो constantly बात करती है, फलां की बेटी को देखा वो कैसे कपड़े पहनती है, वो ऐसे कपड़े पहनती है, ऐसे कपड़े पहनती है, उसको कोई होश नहीं है, उसके फलां को देखा कैसे बाल बनाती है, वो कैसे करती है, वो स्कार्फ नहीं पहनती है, उसके बेटे को देखा वो क्या कर रहा है, गर्लफ्रेंड लेके घूम रहा है. अब जो खातून ये सारी बात कर रही है, इसके अपने ग्रैंड चिल्ड्रन शराब पीते हैं, गर्लफ्रेंड्स रखते हैं, उनके साथ सोते भी हैं, और क्या करते हैं उसे कुछ नहीं पता, वो नमाज भी नहीं पढ़ते, लेकिन उसकी तवज्जो अपनी औलाद की तरफ नहीं जाती, उसको कवर करने के लिए, उस वीकनेस को कवर करने के लिए वो सिर्फ दूसरों में गलतियां और खामियां ढूंढ रही है. आप समझ रहे हैं इस बात को? ये कमजोर इंसान की निशानी है जो अपनी वीकनेस को दबा कर और उसको छुपाने के लिए दूसरों की वीकनेस की तरफ तवज्जो दिलाता है और उसको उभारता है, उसकी इंसल्ट करता है, उसको लोगों में फैलाता है ताकि लोग उसकी कमजोरी ना देख सकें जो उसके अंदर है. I'll come in detail for that also, ठीक है? तो ये आपको सिर्फ बताना चाहती हूँ कि ये पर्सनैलिटी का जो डिफेक्ट मैंने आपके सामने रखा है सामने, दिस इज द इम्पोर्टेंट मौजू ऑफ दिस सूरा, यही इस सूरा का मौजू है. इम्पोर्टेंट बात ये आपको बताना चाहती हूँ कि जो लोगों में ये खामी होती है, ये वो लोग हैं who have no life of their own, who don't have a higher purpose in life. आप नोट करेंगे सबसे ज्यादा गीबत, गॉसिप कौन लोग करते हैं? वो लोग करते हैं जिनके पास ज्यादा कोई एक्टिविटी नहीं होती, उनका माइंड और उनके लाइफ का टाइम किसी अच्छे कामों में एंगेज नहीं होता. सो दे डोंट हैव एनी हायर पर्पस इन लाइफ, दे आइडल, एन आइडल माइंड इज द डेविल्स वर्कशॉप. तो उनके पास टाइम होता है और बहुत पर्पस नहीं होता लाइफ में, तो वो आपस में बैठकर इधर उधर की बातें करते करते इसकी उसकी बातें करने लग जाते हैं, ठीक है? तो व्हाट दे ट्राई टू शो, जाहिर ये करते हैं ऐसे लोग कि हम बड़े कंसर्न हैं अबाउट अदर पीपल्स मैटर्स, ठीक है? व्हेन दे डोंट हैव मच टू डू, ऑल अननेसेसरी थिंग्स, यू नो, बिकॉज दे डोंट हैव द पर्पस, दे हैव नो लाइफ, दिस इज व्हाट वी कॉल इट, दैट दे डोंट हैव लाइफ. तो वो कॉन्स्टेंटली दूसरों की फिक्र में रहते हैं, एज जस्ट मैंने आपको सारी डिटेल बताई कि वो क्या पहन रही है, वो क्या कर रही है, वो क्या पका रही है, वो कैसे बाल बना रही है, उसके पास कौन मिलने आ रहा है, सारी फिक्र उसकी है. आप क्या कर रहे हैं, कुछ आपने अपने बारे में भी देखा है, इधर नजर डाल लें प्लीज, ठीक है? प्रीवियस सूरा रिमाइंड यू ऑफ द प्राइमरी कंसर्न. सूरत अल असर जो हमारी प्रीवियस सूरत थी, हमने परसों की है, उसमें प्राइमरी कंसर्न हमारा, हमें अल्लाह ताला ने जो हमारा प्राइमरी कंसर्न होना चाहिए, बस प्राइमरी कंसर्न की तरफ तवज्जो दिलाई है. तो दैट्स द सूरा दैट गिव्स यू द प्राइमरी ब्लॉक्स इन योर लाइफ, फोर ब्लॉक्स, आई मेंशनड इट, 7 आवर्स की तफसीर की है मैंने आप लोगों के साथ, रिकॉर्ड ब्रेकिंग तफसीर सूरत अल असर. I was just thinking Surat Al-Asr ki tafsir sirf alone with just three, you know, just two ayahs, Wal-Asr and, you know, it's Wal-Asr to just one word hai. And subhanallah, it has taken the longest time to do that tafsir for the amount of ayah that it was. Subhanallah, subhanallah, may Allah accept it. Aap logon ka bhi sabr ke aap logon ne suna aur meri jiddo-jahd. To wo अल्लाह ताला ने सूरत अल असर में हमें चार जो हमारी मेन
प्राइमरी कंसर्न होना चाहिए वो बताया. क्या है चार प्राइमरी कंसर्न? लेट्स जस्ट गो ओवर इट जस्ट द फोर वर्ड्स. आमनु, ईमान लाना, अमल साले करना, और हक की बात की तरफ तवज्जो दिलाना और सबर की तरफ तवज्जो दिलाना. ठीक है, तो हक की तलकीन करना, सबर की तलकीन करना, अमल साले करना और ईमान जरूरी है होना. ये चार चीजें, ये प्राइमरी कंसर्न है. ठीक है, अब अल्लाह ताला जब ये बताता है, फौरन उसके बाद हुमजा एंड लुमजा, वो लोग जो हद से ज्यादा लोगों के पीछे और सामने बुराई करते हैं, उनका दिल तोड़ते हैं, उनकी रूह को मजरूह कर देते हैं, उनको इंसल्ट करते हैं, उनको गिरा देते हैं नजरों से, और उनको उनके बारे में घिरी भी बातें करते हैं, उनकी बेइज्जती करते हैं, उनके पीछे भी उनके सामने भी, हुमजा एंड लुमजा. ठीक है, तो ये सारे लोग जो हैं, ये अमले साले में तो नहीं आया ना. कनेक्ट कीजिए अब अमले साले से. जब ये अमले साले में नहीं आया तो क्या हो गया? फिर ये आ गई ना बात कि लफी खुसर. तो अब अल्लाह ताला बता रहा है वो खुसरान क्या है, कि तुम्हारे अंदर अमले साले से तुम दूर हो, तुम्हारे अंदर लुमजा और हुमजा है, तुम वो हो, और तो फिर तुम्हारा क्या होगा? फिर तुम खसारे में जाओगे. और वो खसारे को अल्लाह ताला ने यहाँ पर आइडेंटिफाई कराया है, आपको दिखाया है उस खसारे का सीन, उसका नजारा, उसकी डेफिनेशन, ताकि आप देख सकें किस खसारे में आप अपने आप को लेके जा रहे हैं. वेयर आर यू ट्रेडिंग? यू गॉट टू स्टॉप, यू गॉट टू कंट्रोल. ठीक है, अब मुफ्ती शाफी वो जब ये इसकी डिटेल्स बताते हैं तो वो कहते हैं कि ये दिस द साइन ऑफ वीक पीपल, बहुत कमजोर लोगों की निशानी है, कि जब वो अपनी वीकनेस को छुपाना चाहते हैं क्योंकि उनका ईमान कमजोर है, उनका किरदार कमजोर है, और जब वो अपनी कमजोरी को छुपाना चाहते हैं तो वो दूसरों की बुराई करते हैं. क्यों? क्योंकि अगर आपको जरा भी लगेगा ना कि मैं कुछ, you know, I have got some deficiency in my personality, but आपने उसको देखा है, उसका क्या हाल है? वो यूं है, वो यूं है, उसने यूं किया, उसने यूं किया. मैंने आपकी सारी तवज्जो कहीं और फेर दी कि देखिए मुझसे बहुत बुरे बुरे लोग मौजूद हैं, मैं तो फिर बेटर हूँ ना. It gives me comfort. I'm better than other people. I'm better than this one and that one. I'm better than this one and that one. तो मैं अच्छी हूँ. ठीक है, तो मैंने अपनी कमजोरी छुपाई है, दूसरों की कमजोरी आपके सामने आया करके, उनको बेपर्दा करके, उनको एक्सपोज करके, उनकी उनकी प्रॉब्लम्स को एक्सपोज करके. जहां मैंने सुना कि आपने कहा ये बहन कितनी अच्छी है ना, अच्छी बात करती है बेचारी, बड़े अच्छे नेचर की है. मैंने कितनी बार ये एक्सपीरियंस किया है, मैं आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ, कि एक बार मैं एक महफिल में बैठी थी, मैंने एक नई पहली बार मिली किसी बहन से, तो मैंने कहा कि बेचारी कितनी अच्छे नेचर की है, इतने अच्छे यू नो अच्छे असलूब वाली है, उसने सलूक से उसने बात किया, कितनी अच्छी बातें कर रही थी. मतलब शी वाज नॉट टॉकिंग अबाउट पीपल, शी वाज टॉकिंग अबाउट लाइफ एंड दुनिया एंड रियलाइजेशन एंड थिंग्स लाइक दैट. तो जैसे ही वो उठ के खाना लेने गई तो जो दूसरी बहन बैठी थी उसने कहा अच्छी बातें तो अब करेगी ना, मियाँ ने छोड़ दिया इसे, अब तो सब तो सबक मिल गया ना इसको, क्यों बताया मेरे किस काम की ये बात, मैं नहीं सुनना चाहती थी. फिर उसने और भी मुझे उसके बारे में बातें बताई, इसके तो सास से भी नहीं बनती, सास भी ऐसे ऐसे कर कहती, यहाँ तो अच्छी बात कर लेती है, सास से तो बनती नहीं है. भाई हमें नहीं पता सास क्या करती है इसके साथ, हमें नहीं पता हस्बैंड ने इसके साथ क्या किया है. Why do you know talk about people so easily? Do you know their affairs? Have you been there? Have you heard it? Have you spoken to both the parties? Then don't talk about them. Please don't talk about them. नहीं मेरा ख्याल है ऐसा हुआ होगा, नहीं मेरा ख्याल है ऐसा नहीं ऐसे हुआ होगा. वो उस दिन कुछ कह रही थी ना, हम ऐसा जिक्सो पजल बनाते हैं अपनी मर्जी का जिसमें कोई पीस फिट नहीं होता और हम अपनी मर्जी के पीसेस फिट कर देते हैं. Why do we do that? This is humaza. My sisters, this is humaza. And there is nothing less than hutama waiting for such people. Those who are humaza, they must wait for hutama. Abhi maine nahi bataya
वमा अदराका मल हुतमा, जानते भी हो हुतमा है क्या, कुछ नहीं बचेगा। तुमने उसकी धज्जियां दुनिया में उड़ा दी उसके पीछे, तुम्हारी जब धज्जियां उड़ेंगी तो तुम सोचोगे मैं इधर से कोई रिटर्न का रास्ता भी नहीं मिलेगा। थिंक अबाउट, प्लीज स्टॉप इट, स्टॉप टॉकिंग अबाउट अदर पीपल, इट्स अ डेंजरस मैटर, वेरी सीरियस मैटर। ओके, तो व्हेन पीपल ओनली सी द फ्लॉ इन द पीपल, दैट जस्ट शोज देयर ओन यू नो डिग्रेडिंग डिटीरियोरेटिंग मेंटल स्टेटस। ठीक है, उनकी अपनी गिरावट, उनका जहनी गिरावट, उनका यू नो मॉरल, सब उसमें से पता चल जाता है। हुमस, हुमजा का जो वर्ड है हुमस, इट इज टू टॉक अबाउट समवन, टू श्रेड देम, टू ब्रेक देम, पुट देम टू से नो सेल्फ वर्थ, नो वैल्यू। समझे, मैं इसका आपको मीनिंग बता रही हूँ, सिर्फ वर्ड का मीनिंग बता रही हूँ। हुमज मीन्स किसी चीज को तोड़ना, तोड़ के उसके धज्जिए उड़ा देना, चूरा चूर कर देना, गिरा देना, डाउन कर देना, इतना डाउन कि वो कचरा हो जाए, किसी को कचरे की हैसियत तक लेके आना, दैट्स हुमज। ठीक है, लुमज इज, हुमजा तो मैंने आपको बता दिया इज द एक्ट ऑफ ब्रेकिंग, लुमज इज द टोन इन विच यू डू इट, जिसे कहते हैं ना ताना देना, टू टॉक विथ सार्कास्म, सार्कास्टिकली बात करना। हाँ हाँ भाई तुम तो बड़ी जीनियस हो, तो मैं आपसे कहूंगी कि नहीं नहीं मैं तो जीनियस नहीं हूं, आप ऐसे क्यों कह रही हैं, नहीं नहीं मेरा तो मतलब है भाई तुम तो बड़ी जीनियस हो, तुम्हें तो सब कुछ पता है, तुम तो फरिश्ता हो, तुम तो आई हो आसमान से सिर्फ हम लोगों को यही बताने, तुम्हें तो सारी नॉलेज अल्लाह ने दे दी है ना भाई, तुम्ही तो हो, तुम्ही तो। अब आप इस तरह कहेंगे तो दूसरा बंदा क्या सोचेगा, ये मेरी इंसल्ट कर रहे हैं। टोन, सार्कास्टिकली किसके साथ बात करना, हाँ हाँ तुम तो सिर्फ खाने आ जाती हो, अपने घर तो कभी नहीं बुलाया, आपने ताना दे दी, उसके दिल को चोट पहुंची, तुम्हारे टोन से चोट पहुंची। हाँ हम तो तुम्हें कितनी बार ये बताते रहे, तुमने तो कभी सुना ही नहीं, तुम तो सुनती नहीं हो ना, तुम तो सिर्फ अपनी सुनाती हो। कितनी सारी ऐसी मैं आपको मिसालें दे सकती हूँ जिसमें आपके बोलने के लहजे से लोगों को तकलीफ हो जाती है, योर टोन इज सार्कास्टिक। हाँ भाई बच्चे तो तुम्हारे ही सबसे अच्छे हैं, हमारे तो बच्चे बस इधर उधर के ही हैं भाई, हम तो खुद बड़े ऑर्डिनरी लोग हैं, तुम ही हो स्पेशल। हाँ भाई तुम तो जन्नत में जाने वाली हो ना, तुम जन्नत की बीवी हो भाई तुम तो, इस तरह की बातें करना। हाँ हाँ तुम तो रिप्रेजेंटेटिव हो भाई अल्लाह की, तुम तो हराम पुलिस हो। I remember children used to call my daughter also haram police because she used to go on telling them very politely that I don't think we should do this because it is I think haram in haan bhai haram police aa gayi ye dekho she's the haram police she's been appointed as the haram police she tells us only what's haram this is how you do the lumas okay is the tone it's the insulting manner of conversation taana deke baat karna और लोगों की मजाक उड़ाना। एक होता है लोगों पे हंसना, जैसे आप किसी पर ऐसे हंसते हैं कि वो बुरा ना माने। ठीक है, अगर मेरी कोई ऐसी चीज है जिस पे मैं बुरा नहीं मानती, अगर आप लोग हंसे तो, और आप लोग हंसते हैं और मैं भी हंस देती हूँ और मुझे बुरा नहीं लगा, मेरी फीलिंग हर्ट नहीं हुई, दैट्स ओके, ये अंडरस्टैंडिंग वाली बात। आप मुझसे कुछ ऐसी बात करते हैं जिससे मुझे तकलीफ होती है और आप लोग हंस के कहते हैं आ गई मोटी, भाई हमने सुना तुम तो डाइटिंग कर रही थी, अभी तक तुम इतनी इधर उधर से डाइटिंग के तो नजर नहीं आ रहा तुम्हारा, अब दिस इज लाइक समथिंग हर्टिंग मी। ठीक है, वैसे मैं डाइटिंग नहीं कर रही और मैं मोटी हूँ, दैट डजंट मैटर, बट आई एम जस्ट टेलिंग यू दैट इफ यू डू सी मी फैट प्लीज डोंट टेल मी, आई डोंट वांट टू नो, इट्स फाइन विद मी because I know my struggles and I don't want you to talk about it. kehte hota hai na ye sabko, hum kehte the worst thing is to tell the woman tumne weight put on kiya hai, nahi batao yaar chup raho, zarurat hi nahi batane ki. I've gone to you know a party in a very happy mood,
not here in the village, okay? These things happen there mostly because people don't know how to say things. And this, hi, Dureshwar kiti kali ho gayi hai. Hi, rangi pura chala gaya. Hi, kaisi dull ho gayi ho, kya hua? Maine kaha kuch bhi nahi. Main to aise hi thi, waise hi hu. Mera to rang vang bhi nahi jala, main to kahin bahar bhi nahi gayi. You know, some people, they have a very easy way of just hurting your feelings. या हंस के हंस देते हैं आपके ऊपर, आपकी हंसी उड़ाते हैं, ठीक है? ये फिर हील पहन के आ गई चला तो जा नहीं रहा है, इतने मोटे मोटे पैर हैं, बेचारी फिर हील पहन के आ गई। हाँ भाई चल के बताओ तुम तो कैटवॉक पे चली जाओ। हाउ वी टॉक लाइक दिस, यू नो हाउ मच वी टॉक लाइक दिस। तो ये हैबिचुअल हो जाता है, ये ट्रेट्स हुमजा और लुमजा। कुछ लोगों को आदत होती है ताने दे के बात करने की। एक गांव में थी खाला, मेरी नहीं किसी की, जिनको हमेशा ताना दे के बात करने की आदत थी। आपको पता है पूरा गांव उनसे कतराता था उनके घर जाने के लिए, क्योंकि उनकी आदत ही ये थी। आप एंटर हो गए, वो कहेंगे हाँ तो अब याद आई तो आ गए, ओहो चलो भाई बैठो, तो क्या हो रहा है, बहुत मसरूफ थे, बहुत बिजनेस है, खाला को याद करने का टाइम नहीं मिला। यू नो व्हेन सच पीपल टॉक लाइक दिस यू डोंट वांट टू मीट देम अगेन, यू हेट देम, बट व्हेन यू टॉक लाइक दिस यू डोंट रियलाइज इट, यू ओनली रिमेंबर दोज हु टॉक टू यू लाइक दिस। डू यू एवर रियलाइज दैट हाउ मेनी टाइम्स यू हैव स्पोकन लाइक दिस टू पीपल? दैट्स व्हेन वी हैव टू टेक केयर ऑफ आवरसेल्व्स, बिकॉज़ इट बिकम्स अ हैबिट, एंड व्हेन इट बिकम्स अ हैबिचुअल ट्रेट, आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब वो चीज आपके पर्सनैलिटी का हिस्सा बन गई, वो आपकी पर्सनालिटी का हिस्सा बन गई। एंड यू आर ऑलवेज स्पीकिंग लाइक दिस विदाउट रियलाइजिंग एंड नोबडी विल टेल यू। प्रॉब्लम है कि एवरीबडी वांट्स टू बी इन योर गुड बुक्स। मैंने आपको सूरह अल-असर पे बताया था ना कि इंसान खसारे में पड़ गया इसलिए भी कि वो लोगों को इसलिए करेक्ट नहीं करता, या लोगों के मामलात को करेक्ट नहीं करता, लोगों को रिकनसाइल नहीं करता, सिर्फ इसलिए कि वो गुड बुक्स में रहना चाहता है, मेरा रिकॉर्ड क्लीन रहे, मैं किसी से झगड़ा नहीं करती, मैं किसी के बारे में नहीं बोलती, मेरा किसी से कोई वास्ता नहीं है, तुम लोग को लड़ना है मरना है खुदकुशी करना है कर लो, मैं बस अपनी जन्नत को संभाल के बैठी हुई हूँ। तो दैट्स अ वेरी सेल्फिश अप्रोच। इन तफसीर ऑफ आलूसी रहमतुल्लाह अलैह, ही हैड रिटन अ तफसीर ऑफ कुरान, इट्स कॉल्ड रूहुल मानी। ही एक्सप्लेन्स इन दैट दैट इफ समवन ऑप्रेसेस बाय मीन्स ऑफ हुमस एंड लुमस, ठीक है, आप एक बात अच्छी तरह से समझे, मैं ये आलूसी रहमतुल्लाह अलैह की तफसीर के बारे में बता रही हूँ रूहुल मानी। उसमें वो लिखते हैं कि कोई इंसान को अगर आप लुमस और हुमस से ट्रीट करें, दैट मीन्स बैक बाइटिंग भी करें, सामने से भी इंसल्ट करें, तो आप उनको साइकोलॉजिकली टॉर्चर कर रहे हैं, आप उनको इमोशनल टॉर्चर कर रहे हैं। एक होता है टॉर्चर फिजिकल टॉर्चर, ठीक है, स्पेशली बिटवीन हस्बैंड एंड वाइफ और बिटवीन टू वेरी क्लोज पीपल, दिस टॉर्चर हैपेंस एंड द पर्सन डूइंग द टॉर्चर डजंट रियलाइज। स्पेशली इफ इट इज बिटवीन अ हस्बैंड एंड वाइफ, द हस्बैंड नेवर रियलाइजेस दैट ही हैज एक्चुअली नॉट लिफ्टेड हिज हैंड ऑन हिज वाइफ, उसको मारा नहीं है लेकिन जुबान से इतना मारा है कि वो छन्नी हो चुकी है। दैट्स लुमजा, दैट्स हुमजा। इतना मारो लुमजा, इतना मारो उसको सामने से इंसल्ट करके, ताना दे के, इतनी बुरी तरह उससे बात करो कि वो कचरा हो जाए, उसकी अपनी सेल्फ वर्थ वैल्यू जो है वो जीरो पे चली जाए और वो खुद अपने आप को बिल्कुल भी अच्छा ना समझे, खत्म हो जाए उसकी सारी सेल्फ रिस्पेक्ट, सेल्फ वर्थ पूरी खत्म हो जाए, टूट जाए, श्रेड हो जाए, पीसेस हो जाए। दिस इज इमोशनल टॉर्चर, दिस इज साइकोलॉजिकल टॉर्चर, ठीक है, ओके। सो द पर्सन हु इज रिसीविंग दिस साइकोलॉजिकल टॉर्चर और इमोशनल टॉर्चर फील्स हेल्पलेस, क्या कर सकता है कोई। एंड माइंड यू आई एम कमिंग टू समथिंग डिफरेंट, ओके, ये मैं आलूसी रहमतुल्लाह अलैह ने जो बताया वो बता रही हूँ, डिफरेंट एंगल दिया है वैल का। वो कहते हैं ऐसी सूरत में जब एक औरत पर एक हस्बैंड जैसे टॉर्चर कर रहा है,
इमोशनल टॉर्चर, साइकोलॉजिकल टॉर्चर, पूरा वक्त उसे बताता रहता है कि उसे घर से निकाल देगा, या बताता रहता है कि उससे बच्चे छीन लेगा, या बताता रहता है कि उसको धक्के मार के निकाल देगा, या उसको सोसाइटी में जलील कर देगा, या उसको डिपोर्ट कर देगा, या उसको उठा के बाहर फेंक देगा, या जो भी, ये सब इमोशनल टॉर्चर है। उसके मुंह पे इंसल्ट करते रहना कि यू वर्थलेस, यू यूजलेस, यू कांट डू दिस, यू कांट डू दैट, तुम ये नहीं हो, तुम वो नहीं हो, तुम ये नहीं करना, वो नहीं करना, सारा वक्त उसकी हर चीज में से बुराइयां निकालता रहता है। इतना इमोशनल जब टॉर्चर हो जाता है, और वो अगर औरत क्या फील करती है, हेल्पलेस, क्योंकि शी इज नॉट इन अथॉरिटी, वो अथॉरिटी में नहीं कि कुछ कर सके, वो हेल्पलेस फील करके अगर उसने कहा वेल अपने दिल में से, मुंह से भी नहीं। मैं नहीं कह रही कि कोई मुंह से कहता है, ये आलूसी रहमतुल्लाह अलैह की रूहल मानी की तफसीर बता रही हूँ प्लीज, ताकि इसको आप बार बार समझ लें। ये मेरी तफसीर या मेरी अंडरस्टैंडिंग नहीं बता रही, जो उन्होंने लिखा है वो आप तक पहुंचा रही हूँ। कि अगर वो औरत उस वक्त, ये उन्होंने एक एग्जाम्पल दी है, क्योंकि एक वेरी इट्स अ वेरी हैपनिंग एग्जाम्पल, तो इसलिए उन्होंने ये वाली एग्जाम्पल दी है। तो वो कहते हैं अगर वो औरत के दिल में सिर्फ वेल निकल जाए वर्ड, दिल में से, कि मैं इतनी हेल्पलेस हूं, अल्लाह तुम्हें पहुंचेगा, वेल, वो टू यू फॉर वट एवर यू डन टू मी, वेल, मे अल्लाह गिव यू द बैड रिटर्न ऑफ वट बैड यू डन टू मी, जस्ट दैट वेल, ओके, फ्रॉम द हार्ट विच इज फीलिंग हर्ट, इफ अ वुमन जस्ट टर्न्स अवे विदाउट रिटेलिएटिंग और रिवेंजिंग और एनीथिंग, एंड उसने वेल कहा अपने दिल से, एंड शी वॉक्ड अवे एज दे हैव ऑफेंडेड हर, अल्लाह ताला सेज दैट व्हेन अ हेल्पलेस पर्सन, ऑप्रेस्ड पर्सन सेज वेल एंड वॉक्स अवे विदाउट टेकिंग रिवेंज, विदाउट गिविंग एनी रिटेलिएशन, अल्लाह ताला कम्स फॉर द डिफेंस ऑफ दैट पर्सन, अल्लाह सेज वेल टू दैट पर्सन। उसने नहीं कहा वो हेल्पलेस है, ऑप्रेस्ड है, अथॉरिटी नहीं है, उसके पास कोई नहीं है उसके लिए खड़े होने वाला, उसके पास कोई नहीं है, कोई खानदान का, कम्युनिटी का उसके साथ खड़ा होकर कोई बदला लेने वाला नहीं है, कोई पकड़ के पूछने वाला नहीं है। तो ऐसे में अल्लाह ताला विल कम डाउन एंड से वेल, अल्लाह विल सेंड द कर्स अपॉन दैट पर्सन। कैन यू अंडरस्टैंड हाउ सीरियस दिस मैटर इज? मैं क्या कर्ज करूंगी किसी को, अगर अल्लाह ने कर्ज कर दिया तो क्या बचेगा उसका? सोच के देखिए, किसी को इतना ना सताएं कि अल्लाह ताला की कर्ज आ जाए आपके ऊपर, कि इतना किसी को ना सताएं, इतना किसी को जलील और ख्वार ना करें, इतना किसी को गिराए मत, इतना किसी को कचरा मत करें कि अल्लाह आपका कचरा कर दे। वो कोसेगा नहीं आपको, लेकिन अगर अल्लाह ने कोस दिया तो कुछ नहीं बचेगा, कुछ नहीं बचेगा। एक लंदन में, मैं किस्सा सिर्फ आपको बता रही हूँ बिकॉज इट्स जस्ट रिलेटेड, कि एक बेटा था, वो अपनी माँ के साथ रहता था। अब आपको पता है लंदन में, जो लोग, आप लोग में से बहुत सारे लोग हैं जो यूके से हैं, और आपको पता है कि मैं क्या कह रही हूँ, तो वहाँ की लाइफ यही है कि आपस में जब लोग रहते हैं तो आपस में एक दूसरे की सारी मदद करते हैं और हर चीज़ यू नो मिल बांट के रहते हैं। तो माँ और बेटा रह रहे थे, जब बेटे की शादी हुई, माँ शादी करा के लाई बेटे की, लेकिन वो बहू ने आते ही सबसे पहले माँ का पत्ता साफ किया। उसने कहा कि भाई मुझे तुम्हारी माँ की ख्याल रखने की ज़रूरत नहीं है, और ये दैट्स नॉट माई ड्यूटी, इट्स योर ड्यूटी, एंड शी डजंट हैव टू स्टे इन दिस हाउस, और जो कुछ भी, एनी वे वो कुछ नहीं कर सकता था। अब लंदन में आप जाके दूसरा घर तो ले नहीं सकते इतनी जल्दी से, और माँ को अकेला जाके रख नहीं सकते, दीज थिंग्स आर नॉट प्रैक्टिकल। तो वो सुन सुन के उसका वो नेगेटिव बातें अपनी बीवी से सुन सुन के वो अपनी माँ से नफरत करने लगा, और वो चिढ़ने लगा अपनी माँ से। हत्ता के एक दिन किसी आर्ग्यूमेंट में उसने अपनी माँ को ऐसे करके धक्का दिया, ऐसे करके ना उसको धक्का दिया, तो बेचारी ऐसे धक्का खाकर घबरा के जैसे गिरने से लगी, फिर वो संभल गई।
और रोकर खामोशी से वो अपने कमरे में चली गई। उसने किसी से कुछ कहा नहीं। आपको पता है कि कुछ अरसे बाद उस लड़के का एक्सीडेंट हुआ था लंदन में, और इतना बुरा एक्सीडेंट था कि द स्टेयरिंग व्हील वेंट इनटू हिज चेस्ट। पता नहीं माँ के दिल पे, माँ कभी अपने बच्चों को बद्दुआ नहीं देती। हाँ, मैंने माँओं को बद्दुआएं देते हुए सुना है, हो सकता है गुस्से में देती हूँ, और हो सकता है कुछ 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 लोगों को कर्स लैंग्वेज बोलने की आदत होती, कुछ लोगों की गंदी आदत, ये भी देखे पार्ट ऑफ द, यही लुमज लुमज है, पार्ट ऑफ द लुमज की आदत बन जाती। इट्स पार्ट ऑफ योर पर्सनैलिटीज डिटेरियोरेटिंग कैरेक्टरिस्टिक के आप बात करते हैं कि अल्लाह तेरे को गारत करे, डूब मर, जाके मर जाके कहीं पर, और तू पैदा ही क्यों हुआ था, तू मर क्यों नहीं जाता, यू नो दिस काइंड ऑफ थिंग्स। दिस इज लुमज, दिस इज शेयर लुमज, देयर इज नो एक्सक्यूज, डोंट स्पीक सच लैंग्वेज, यू विल बी कर्स बाय अल्लाह एंड यू विल हैव अ प्रॉब्लम, डोंट कर्स पीपल। ठीक है, तो आपको मैं ये बताना चाह रही हूं कि उस वक्त जिस वक्त उसने अपनी माँ को धक्का दिया था, कैसा उसके दिल पे गुजरी होगी कि एक लड़की की वजह से, अपनी बीवी की वजह से इसने अपनी माँ के ऊपर इतना जुल्म किया। एंड इट वाज मोर ऑफ अ, ही डिड नॉट पुश हर विद स्ट्रेंथ और एनीथिंग, लेकिन विद हेट्रेड, एंड दैट्स इनफ फॉर अ मदर टू फील द हर्ट। कितना उसके दिल में से वेल निकला होगा, कितना वो रोई होगी, कितना उसके ऊपर साइकोलॉजिकल इफेक्ट हुआ होगा कि अल्लाह केम फॉर हर डिफेंस एंड मस्ट हैव कर्स्ड दैट बॉय एंड सेड वेल एंड ही डाइड विद द स्टीयरिंग व्हील स्टक इनटू हिज चेस्ट। इट सीम्स के उसके वो चेस्ट में से उस पार्ट ऑफ द कार को निकालना मुश्किल हो गया था, इट वाज स्टक इनटू हिज रिब्स, रिब केज। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाहुम्मा अजरना मिनन्ना। ये सीरियस मैटर है माय सिस्टर्स, और ये मैंने बहुत सारे अपने अतराफ की कहानियों में लोगों की, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट कहानियां इन बुक्स ऑफ पीपल स्टोरीज अराउंड मी, सुना है कि जिन्होंने जिनके साथ कुछ किया उनके साथ हुआ, दिस इज जस्ट ऑलवेज देयर। तो ज़रूरी नहीं कि कोई आपको कर्स करे मुंह से, अगर उसके दिल से वेल निकल गया तो आपकी डिफेंस खत्म हो जाएगी, क्योंकि अल्लाह की डिफेंस उसके लिए आ जाएगी। इन कुरान अल्लाह सुबहाना ताला वांट्स टू बी केयरफुल, अ दुआ अगेंस्ट समवन हु इज ऑप्रेस्ड और रॉन्ग्ड, अल्लाह हिमसेल्फ विल कम फॉर द डिफेंस, एंड दैट्स एन एक्सट्रीमली सीरियस मैटर। आप अल्लाह से झगड़ा कर रहे हैं, जब आप किसी को इमोशनली ब्लैकमेल करेंगे और उसको टॉर्चर करेंगे और जो कुछ भी करेंगे, और वो आपके साथ रिटेलिएट नहीं कर रहा, मजबूर से वो सारी चीजें आपसे बर्दाश्त कर रहा है, तो होशियार रहिए, आपका अल्लाह से पंगा है, उससे नहीं, उस बंदे से नहीं, उस बंदी से नहीं। क्यों अल्लाह से पंगा ले रहे हो? तुम अल्लाह से लड़ सकते हो, जीत सकते हो, कोई तुम्हारी औकात, कोई हैसियत है? तुम और मैं अल्लाह से कहाँ पंगा लेंगे, हम हैं क्या? इसीलिए हमें समझना पड़ेगा, एक होता है सीरियस मैटर, ये है टू बी कर्स बाय एंजल्स, कि हम कहते हैं कि ऐसे काम नहीं करो जिससे फरिश्ते तुम्हें बद्दुआ दें, और आपको पता है फरिश्तों की दुआ और बद्दुआ दोनों कबूल होती है, क्योंकि वो इनोसेंट है। जब वो अल्लाह से दुआ मांगते हैं तो अल्लाह उनकी दुआ भी कबूल करता है और बद्दुआ भी कबूल करता है, तो बी वेरी केयरफुल अबाउट इट। एंड इट्स मोर सीरियस व्हेन अल्लाह हिमसेल्फ इज गोइंग टू कर्स समबडी, and Allah will curse for what? For something that you have done despicable, hideous act. Itna koi bura kaam tumne kiya hai jo Allah Taala ko itna nagawar guzra hai, itna bura laga hai ki Allah ne tumhe kos diya hai. Theek hai? To minimize someone's position in society or to condemn is worse. आप इसको अभी गौर से समझें, इस वर्ड को वैल, वैल कुल्ले है ना, तो वैल का एक्चुअली जो वर्ड में अगर मैं सीन लगा दूं वैस, तो उसका मतलब होता है किसी को ऐसे गिराना कि उसकी पोजीशन से
उसको कंडेम करके नीचे गिरा दो कि ये बंदा एक्चुअली तुम इसे कुछ समझ रहे हो, एक्चुअली हम तो इसको पहले से जानते हैं। जैसे मेरी एक दोस्त है, अल्लाह उसको खुश रखे, आई नो आउट ऑफ लव कहती है पर नहीं कहना चाहिए, इट इज रॉन्ग, शी इज माई स्कूल मेट, पर वो मुझसे जहां भी मिलती है मेरा दर्द सुनती है, तो वो बहुत अच्छे से आके लोगों के सामने जब मैं ये इंट्रोड्यूस करती हूँ कि ये मेरी स्कूल फ्रेंड है, वो हमेशा कहती है 100 चूहे मार के ये हज पे गई है, अरे हम तो इसकी असलियत जानते हैं, तुम इसको दर्श भी समझ रहे हो, हम तो इसको पहले से जानते हैं क्या चीज है, तुम्हें क्या पता है क्या चीज है, एक महाबदमाश थी है। अब आप बताएं उसने क्या किया, जो लोगों में मेरी थोड़ी सी इज्जत बनी थी उसने उसको क्रश करके खत्म कर दिया। दिस इज नो मजा, अल्लाह को नहीं पसंद, खतरनाक काम है ये। शट योर माउथ, डोंट हैव टू टॉक अबाउट व्हाट शी वाज यस्टरडे, इज एनीबडी आस्किंग यू व्हाई आर यू गिविंग एडिशनल इंफॉर्मेशन फॉर व्हाट, हाउ डिड इट बेनिफिट एनीवन, इट जस्ट डिसरिस्पेक्टेड हर इन द आईज ऑफ एवरीबडी। ऑफकोर्स ऐसा होता नहीं, मैं तो सिर्फ मिसाल दे रही थी। एवरी टाइम शी सेज दैट, आई थिंक लास्ट टाइम ऑल्सो शी सेड दैट इन समबडीज दर्स, तो वहां पे किसी बीबी ने आके आगे बढ़कर कहा आपके लिए कुछ भी होंगी, हमारे लिए हमारी उस्तानी है, हम इसको माँ का रुतबा देते हैं, इससे हमने बहुत कुछ सीखा है, और जो हमारे दिल में इनकी इज्जत है ये तो अल्लाह ताला ने इनको दी है, और हम इनकी बहुत ये सब फील करते हैं फलां फलां, तो इस वजह से अल्लाह ताला ने इसकी यू नो अल्लाह ताला खुद प्रोटेक्ट करता है और वो आ जाता है। तो ये वैस है, टू मिनिमाइज द रिस्पेक्ट ऑफ समबडी, टू ब्रिंग देम डाउन इन पोजिशन, अरे तुमको क्या पता ये कौन है, हम जानते हैं ये कौन है, जरा आपने देखा किसी की इज्जत हो रही है आपने उसको गिरा दिया, जरा आपने देखा लोग किसी से प्यार कर रहे हैं आपने इसको डाल दिया, किसी ने तारीफ कर दी वाह कितना अच्छा केक बनाया इसने, इतना प्रो केक बनाया उसने, हाँ आज ही बनाया है, आपने इसके पहले वाले केक्स नहीं खाए, खाते तो आप भाग जाते, आज ही इसने ये हंडी बनाई है, इससे पहले आप इसकी हंडी कोई खाते तो आप हाथ नहीं लगाते, क्यों ऐसी बातें करते हो, आज अच्छा किया है ना, उसकी तारीफ क्यों नहीं कर सकते। तो ये हमारे अंदर की एक खामी है जो हमारे कैरेक्टर में हमारे मिजाज में बैठ गई है और इसको अब हटा नहीं सकते हम, ठीक है, तो इसको कहते हैं वैस। और जिसके अंदर ये वैस है उसको अल्लाह ने वैल किया है, अल्लाह हैज कर्स्ड सच पीपल हु ब्रिंग पीपल डाउन इन द आईज ऑफ अदर्स। नाउ यू अंडरस्टैंड व्हाट इज दिस वैल, वैल इज दिस कर्स इज फॉर दोज हु ब्रिंग पीपल डाउन इन द आईज ऑफ अदर्स। Sonia has asked a question. I will answer at the end, inshallah. Keep it. I will answer. Sorry, I was reading the question. Acha. Example. Iska example main aapko ek aur dena chahti hoon ke vais is not just putting people down with your words or with your action. Jaise meri dost har dafa karti hai mere saath. वो हमेशा मुझे डाउन कर देती है जहां भी लोग मेरी जरा सी इज्जत करने लगते हैं और मुझे इज्जत से देखते हैं, क्योंकि जाहिर है मैं उनके साथ फॉर्मल हूँ, उनके लिए मैं उनकी टीचर हूँ और कुरान की टीचर हूँ, वो मेरी जरा सी भी इज्जत करने लगते हैं। देखिए मैं आई एम नॉट द सेम वुमन हु वॉज दैट गर्ल इन द स्कूल और कॉलेज, ओके, मे बी आई हैड जंप्ड अराउंड ऑन वॉल्स एंड ट्रीज एंड डन थिंग्स, एम आई लाइक दैट नाउ, व्हाई टॉक अबाउट दैट एंड व्हाई टॉक अबाउट दैट इन फ्रंट ऑफ दोज हु आर रिस्पेक्टिंग मी। Do you know what it means? It means they can't stand it. So they come down to always telling, ah, ye to kachra hai. Ye to kachra thi. Hum jante hai isko. Tum nahi jante ki kitni kachra thi. It's not the way. Ye vais hai. Achha. Ab batana aapko ye hai, ke ye ayatein, jab aayin, to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke zamane mein, jab sahaba ne inko interpret kiya, unka ye andaaza tha, कि इट इज अबाउट वलीद बिन मुगीरा। और आपको पता है वलीद बिन मुगीरा के बारे में मैंने आपको पूरी डिटेल बताई थी कि अल्लाह ताला ने उसके फेशियल एक्सप्रेशंस, उसके सारा जो चेहरे का साइलेंट ड्रामा है, उसकी एक एक फेशियल एक्सप्रेशन को एक्सप्रेस किया है कुरान में,
इसलिए बता रही हूँ कि सिर्फ इट्स नॉट अबाउट योर एक्शन एंड योर वर्ड्स दैट कैन पुट पीपल डाउन, इवन इवन योर जेस्चर्स, योर लुक, हाउ यू मेक योर फेस, आईज, इट कैन ब्रिंग पीपल डाउन. तो वलीद बिन मुगीरा ऐसे करता था जब रसूल सल्लम के, एंड ही वाज लाइक अपॉइंटेड टू गो एंड लिसन टू रसूल सल्लम एंड गिव देम द फीडबैक, व्हाट डज ही थिंक अबाउट इट. सो ही वाज लाइक द पर्सन हु वाज एन एक्सपर्ट ओपिनियन गिवर इन दैट कम्युनिटी. तो उसको भेजा गया था वलीद बिन मुगीरा को कि तुम जाओ और मिलो रसूल सल्लम से और सुनो वो क्या बताते हैं. वो जब तफसीर कराते हैं अपने साहबा को, तुम जाओ बैठो उनकी महफिल में, सब कुछ सुनो, फिर हमें बताना कि तुमने इसके बारे में क्या राय ली. तो अब वो उसके साथ आते हैं, वलीद बिन मुगीरा के साथ लोग आते हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की तफसीर बता रहे हैं. पहले तो किरत कर रहे हैं, ठीक है. तो अब वलीद बिन मुगीरा, ओ अब आपको क्या लगा मेरी शक्ल से, मैं ऐसे ऐसे कर रही हूँ तो आपको क्या लग रहा है कि जो कह रहा है मैं उसको कंडेम कर रही हूँ, मैं कह रही हूँ बकवास है, यही है? इसके लिए मुझे यहाँ लेकर आए हो? ये मैंने सारी शक्लें बना दी, सब कुछ बोल दिया, बोलने से ज्यादा बोल दिया, ऐसी ऐसी शक्लें बनाई कि आपको मेरी शक्ल ही याद रह जाएगी. फिर उसके बाद पलटता था वलीद बिन मुगीरा और कहता था यही था कुछ भी नहीं, ये सब जादू था, कुछ नहीं है, बकवास कर रहा है यार, यही मेरा एक्सपर्ट ओपिनियन, दैट्स इट. तो वलीद बिन मुगीरा जो करता था, अगर आप कर रहे हैं तो रुक जाइए, दो मिनट अपने बारे में सोचिए, कैसे कंडेम करता था वो रसूल सल्लम को. ये मैं तो उसको जानता हूँ, अरे मैं तो इसको बचपन से जानता हूँ, अनपढ़ जाहिल है, कुछ नहीं जानता, पढ़ना लिखना ही नहीं आता इसको, ये मोहम्मद अरे चरवाहा था, बकरियां चराता था, बेकार आदमी है. अब आप बोलिए ये वही चीज नहीं है कि कोई आपसे कहे कि फला फला को तो मैं जानता हूँ, बचपन से जानता, बेकार, इसकी तो मैं पूरी हिस्ट्री जानता हूँ, उसने तो ये किया था वो किया था. ये सारी चीजें वैस है और इन पर वैल है. सो वेन आप वैस होंगे आपके ऊपर अल्लाह की वैल आएगी और वो भी मैं अब आपको एक्सप्लेन करूंगी. सो मेकिंग फन ऑफ पीपल, सम पीपल ऑलवेज लाफिंग एंड जोकिंग एंड मेकिंग फन ऑफ देम. आ गई अभी आएगी, लाएगी अपनी चाय, बैठ जाएगी यहाँ पर अब यही यूं करेगी, हंस हंस के जोक्स में हम उनको कंडेम करते जाते हैं, उनको नीचे गिराते जाते हैं लोगों की नजरों में. ठीक है, अभी आ गई ना, अभी अपना दर्द शुरू कर देगी, अब हराम पुलिस आ गई, अब ये बताएगी कि क्या है, क्या यार प्लीज बोर मत करो, अब ये मौत का किस्सा लेके बैठेगी, यार प्लीज बोर मत करो. यू नो टू कंडेम पीपल, टू पुट देम डाउन, ऑलवेज टू जोक एंड लाफ एट देम and then to put them down, that's waste. Allah says in the Quran in Surah Al-Hujurat, don't make fun of people. Tum mein se aurte auraton ki mazak na udaye aur mard mardon ki mazak na udaye. Aur maine tab bhi Surah Hujurat ki explanation karte waqt aapko bataya tha ki it doesn't mean ki aurte mardon ki mazak uda sakti hain aur mard auraton ke mazak uda sakte hain. It just tells you कि कोई किसी की मजाक ना उड़ाए, क्योंकि तुम नहीं जानते कि अल्लाह की नजर में हो सकता है जिसकी तुम मजाक उड़ा रहे हो वो तुमसे बेहतर है, और फिर अल्लाह कहीं तुम पर वैल ना कर दे, तुम्हें कर्ज ना कर दे. तो बी वेरी केयरफुल अबाउट द यू नो योर जेस्चर्स, एक्सप्रेशंस विच कैन ब्रेक पीपल डाउन, विच कैन क्रश पीपल, ब्रेक देयर सोल, ब्रेक देयर इनर you know feelings. Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, he said hummaz and lummaz are those people who cause breakup between people, take always talking condescendingly, niche gira ke baat karna, sara waqt unki buraiyan dhoondna, jahan tumne unki achhai ki to unhone aapke samne burai rakh di, जहां तुमने कहा बिचारी बड़ी अच्छी तबीयत की है, अरे तुम क्या जानो वो अपनी सास के साथ कैसी है, अच्छा, जहां आपने कहा बड़ा अच्छा पकाती है, तुम क्या जानो ये घर में थोड़ी पकाती है, आप यानी उसकी कोई चीज को आगे बढ़ने ही नहीं देते, कोई उसकी एक अच्छाई कर दे आप चार बुराई सामने रख देते हैं. तो
ये वो लोग हैं जो कॉन्स्टेंटली लोगों की बुराइयां सिर्फ ढूंढते नहीं हैं, जाहिर कर देते हैं, लोगों के सामने एक्सपोज करते हैं उनको. ठीक है, तो एक्सपोजिंग समवन्स फ्लॉज अकॉर्डिंग टू अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह अन्हो, उन्होंने इसकी तफसीर में कहा कि हुमजा और लुमजा उनका किस्सा है, उन लोगों की बात कर रहा अल्लाह ताला जो लोगों के ऐब ढांकने के बदले उछालते हैं, जिनके ऐब कोई नहीं जानता उनके ऐबों को जा जाकर उन्हें दूसरों को बताते हैं, और अगर कोई उनकी तारीफ कर दे तो उसे फौरन गिरा देते हैं, कभी भी तारीफ का हिस्सा नहीं बनते, और ये वो लोग हैं जो दो लोगों में झगड़ा भी करा देते हैं. और झगड़ा इसी बातों से होता है ना, क्योंकि अब जो चीज मैं नहीं जानती थी, अगर मैंने आपकी आज जान ली तो हो सकता है मैं जो आपको प्यार कर रही थी वो प्यार खत्म हो जाएगा मेरा आपसे, वो भी सकता है ना. तो समथिंग पीपल रिडिक्यूल यू फॉर यू नो योर रिलीजियस इंक्लिनेशन. आपको मैं इसकी मिसाल देती हूँ पहले, ओके. सिर्फ लोग आपकी मजाक नहीं उड़ाते, स्पेशली आपके रिलीजियस इंक्लिनेशन की मजाक उड़ाते. जैसे मैंने आपको बताया कि मेरी एक दोस्त है, वो हमेशा कहती है कि 100 चूहे खाकर अब हज पे गई है ये. हमने इसको देखा इसने 100 चूहे कैसे खाए, अब जाइए अब ये हज पे गई है. ठीक है, हमेशा वो ये मिसाल देगी आपको. फिर आप ये देखें कि लोग आपको आपके दीनी रुझान पर बहुत रिडिक्यूल करते हैं. अब देखा है उसको कैसी उसने दाढ़ी रख ली है, आजकल तो टोपी भी पहनने लगा है, चोबे में फिरता है क्या, तो बस आजकल बहुत पता नहीं कौन सी क्लासेस जाने लगा है. उस लड़की को देखा बहुत ज्यादा क्लासेस जा रही है, बहुत दर्द सुनने लग गई है. उसको देखा है उसको कैसे उसने हिजाब पहनना शुरू कर दिया, अब तो मोजे भी पहनती है, अब आया भी पहनती है, अजीब हो गई है, पागल ही हो गई है. तो आपको वो लोग पागल लगने लगते हैं, आप उनको मॉक करते हैं, उनकी मजाक उड़ाते हैं. मुझे याद है कि जब मैंने नया नया अबाया और हिजाब शुरू किया था तो मेरी अल्लाह उन पर रहम करे और माफ़ करे, मेरी कोई हैं बड़ी, उन्होंने मुझे देखकर ये कहा था ये क्या कोई नया फैशन है. हालांकि वो बहुत एजुकेटेड और समझदार है, उन्हें पता था कि ये पर्दा है. तो मैंने कहा नहीं मैं अब ये पहना करूँगी. तो उन्होंने कहा चलो कुछ दिन का बुखार है, फैशन है, कर लो तुम भी, एक दिन उतर जाएगा. कितनी डिस्करेजिंग बात थी, कितनी कॉन्डिसेंडिंग बात थी, कैसे दिल में फील हुआ होगा. मेरी एक भांजी है, उसने मुझे देखा देखी में अबाया पहन लिया, हिजाब पहन लिया, उसने कहा मैं आपकी तरह इसको शुरू करूंगी. जैसे ही वो सीढ़ी से उतर कर नीचे आई, सब ने उसको देखकर हंसना शुरू कर दिया. तुम्हें दुरेशवार खाला की लग गई, हवा लग गई, अब ये नया शुरू हो गया तुम्हारा भी, ये पागलपन कितने दिन रहेगा भाई. तो ऊपर गई जाके उसने उतार दिया. सी हाउ यू पुट पीपल डाउन, यू हर्ट देम, यू श्रेड देम टू पीसेस. वट एवर गुड दे डू यू पुट इट टू लो सेल्फ वर्थ, यू मेक इट टू जीरो वैल्यू, यू नो हाउ बैड इट इज. ठीक है, ये सब कुछ इसके अंदर आ रहा है. ये लुमज और हुमज समझा रही हूं मैं आपको, किस्सा नहीं सुना रही. और ये मैं अभी आपको अब्दुल्ला बिन अब्बास की उसकी उनकी तफसीर बता रही थी. अब मैं आपको शौकानी रहमतुल्लाह अलैह की तफसीर बताऊंगी, आलूसी की बता दी आपको. शौकानी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं द लोएस्ट पिट इन द हेल फायर, जहन्नुम की एक वादी है, जहन्नुम में एक वादी है और बहुत ही नीचे है वो वादी. ठीक है, जहन्नुम में एक वादी है जो बिल्कुल जहन्नुम के पिट में है, बिल्कुल नीचे नीचे एक वादी है, और उस वादी का नाम है वेल. उस वादी का नाम है वेल, तो वो जन्नत की एक वादी का नाम है. ठीक है, अब वो ये बताते हैं कि जन्नत में एक वादी है नीचे बिल्कुल गिरी हुई, बिल्कुल नीचे, जिसका नाम है वेल. ओके, और वो सबसे बुरा ठिकाना है. That's the worst destruction anybody can have is to go deep into that wadi. Ab humus is to poke someone with a sharp object.
हुमस एक वर्ड है जिसका मतलब है किसी शार्प ऑब्जेक्ट से, सुई से या नीडल से किसी चीज को ऐसे पोक करना कि वो टूट के दो हिस्से हो जाए, और उसको पोक करते रहना कि वो श्रेड हो जाए, उसको कहते हैं हुमस। आपको मैं एक वर्ड याद दिलाती हूँ, वो आपके जहन में आएगा ना तो आपको हुमस कभी नहीं भूलेगा, हमजात शयातीन। ये वर्ड सुना है ना आपने, कुरान में आता है ना हमजात शयातीन, यानी द पोक्स एंड विस्पर्स ऑफ शयातीन। दे कीप डूइंग इट अंटिल दे अकम्प्लिश द गोल। जो शयातीन है ना वो आपके दिमाग में पोक करते रहेंगे वो गलत आइडिया, कह दो कह दो कह दो कह दो कह दो कह दो, लड़ लो लड़ लो लड़ लो, गाली दे दो दे दो दे दो दे दो, फाइनली जब आप दे देंगे तो कहेंगे अकम्प्लिश, मिशन अकम्प्लिश। वो एक मिशन है उनका, ये है हुमस। सो हमजात शयातीन, और हम क्या कहते हैं, आउदुल कलिमात अल तामाते मिन शर्रि मा खलक, आउदुल कलिमात अल तामाते वो मिन हमजात शयातीन। ऐ अल्लाह हमें बचा के रख शैतान के पोक से जो हमें अंदर चुभाती रहती है, और इतना चुभाता है वो, इतना चुभाता है कि हम बेजार होके वो कर गुजरते हैं। ये है हमजात शैतान, ठीक है। लुमस इज टू स्टे ऑन समवन्स केस until you find the fault, accuse them, insult them, expose them and speak evil about them. ab humus is to poke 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 poke, itna poke karo itna poke karo, piche se piche se। shaitan kya karta hai, wo aapke samne thodi aake baithta hai, aap thodi usko dekhte hain ki shaitan ne bola hai na, aapko pata chalega ki shaitan ke whispers the। wo poke karta rehta hai karta rehta hai karta rehta hai karta rehta hai jab tak ki aapne kuch na bache aur aap galti pe utar aaye, theek hai। लुमस कहते हैं कि आप किसी के पीछे पड़ जाएं उसकी बुराई ढूंढने के लिए, और फिर आप बुराई ढूंढ निकालें, फिर उस बुराई को आप उजागर करें सबके सामने, उसको अक्यूज करें उस बुराई के लिए कि तुमने ये किया है, तुम ये हो तुम वो हो, फिर उसकी इंसल्ट करें, उसको रुसवा करें लोगों के सामने, रुसवा करके उनसे लोगों के सामने माफिया मंगवाएं कि तुम गलती पे हो, तुम जाके माफी मांगो, नाक रगड़ो, तुम तो यूं हो, उनको गिरा दें, कुचल दें, और फिर उनके बारे में बुरी बात भी करें, ठीक है। दैट्स लुमस। अब आपको मैं एक चीज समझाना चाहती हूं, जब अल्लाह ताला कहता है ना, एक पहले ये समझाना चाहती हूँ कि व्हाट इज हमाज, हमजा क्यों कहा है। हमजा, मैंने हुमस बताया आपको, हुमजा बताया आपको, और बताया कि हुमजा क्यों है, क्योंकि इट इज समथिंग दैट इज कॉन्स्टेंटली डन, देन इट इज हुमजा, ठीक है। और उसको भी मैं समझाऊंगी कि किस तरह। फिर वो करने वाले को क्या कहते हैं, हमजात, जैसे हमाज, तो जो शयातीन करते हैं ये काम, चाहे वो इंसान के शयातीन हो या जिन के शयातीन हो, उसको हमजात शयातीन कहा, ठीक है। और हमास को अगर आपको समझना है तो आपको मैं वर्ड्स बताती हूँ अरबिक के, जैसे खुब्बाज, खुब्बाज वो जो खुब्ज बनाने में एक्सपर्ट है, बेकर, खयात, टेलर, और असीम स्ट्रेस, तो एक वो शख्स जिसको सिलाई में महारत हासिल है उसको कहते हैं खयात। खुब्बाज कहते हैं उसको जो खुब्ज बनाने में एक्सपर्ट होता है, वो खुब्बाज है, ठीक है। जो जिस काम में महारत रखता हो, माहिर हो, उसको टाइटल दिया जाता है खुब्बाज, खयात, ठीक है। इसी तरह हमाज, ही इज एक्सपर्ट इन फाइंडिंग फॉल्ट्स एंड रिपिंग पीपल अपार्ट, इंसल्टिंग देम टू बिट्स, पुटिंग देम डाउन, इंसल्टिंग देम एंड डूइंग ऑल सॉर्ट्स ऑफ दिस थिंग्स, ही इज अ हमाज। अब इसकी अल्लाह ताला ने, अभी आपको मैंने इतना तो समझा दिया ना, वैर लुल्ली कुल्ली हुमजा तिल लुमजा, अभी और भी इसमें बाकी है कुछ समझाने का, लेकिन मैं आपको सिर्फ ये इसको कनेक्ट करना चाह रही हूँ कि हुमजा और लुमजा जिनमें ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनके लिए अल्लाह ताला ने क्या रखा है, होतमा। अब होतमा को समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा कि जब अल्लाह ताला कहता है कयामा,
आपको पता है इसमें ता मरबूता है, कयामा, हाका, तामा, ये सारे वर्ड्स में ता मरबूता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि दिस इज एन एक्सट्रीम केस ऑफ दैट। इफ इट इज कयामा, कयाम कायम करना, यौमल कयामा वो दिन जो कायम किया जाएगा, एंड इट विल बी ऑफ एन एक्सट्रीम नेचर, सो इसीलिए उसको यौमल कयामा कहा। जब अल्लाह ताला कहता है आउदु बिशयातीन एंड अत्तामा या हाका, ये सारे वर्ड्स वो हैं जिसमें उसकी एक्सट्रीमिटी पे एम्फसाइज किया गया है। यहाँ वर्ड एम्फसाइज हो रहा है कि इस हुमजा और लुमजा को लेकर आपको जो मिलेगा वो है होतमा, एंड इट कोऑर्डिनेट्स वेल। तुम हुमजा और लुमजा हो, यानी कि यू आर कॉन्स्टेंटली हम्माज एंड लम्माज, सो यू शुड गेट होतमा, अ पनिशमेंट विच विल रिमेन एंड कॉन्स्टेंटली कैरी ऑन, जस्ट लाइक यू कॉन्स्टेंटली कैरीड ऑन विथ योर पर्सनैलिटी ट्रेट, यू नेवर स्टॉप्ड और लुक्ड इनटू इट। ठीक है, ओके। सो व्हेन आई से हम्माज, खुबाज, खयात, इट्स अ प्रोफेशनलिज्म इन दैट ट्रेट। दे वर अपॉइंटेड टू कॉन्स्टेंटली फाइंड फॉल्ट्स एंड इंसल्ट्स। द हमजात शयातीन, दे वर दोज शयातीन, इंसानों में भी हैं और शैतानों में भी हैं, जो कॉन्स्टेंटली दे आर प्रोफेशनल इन लुकिंग फॉर फॉल्ट्स, ब्रिंगिंग इट आउट, इंसल्टिंग, ridiculing, putting people to shreds, they are masters in that, they are professional in that, theek hai? So well is all kinds of destruction, aapko maine bata diya, it means curse, all kinds of destruction, aur kitni kind of destruction thi wo sari bata di maine. Ab main aati hu is baat ki taraf ki aapne note kiya ki jab Allah Taala shuru se hame bahut sari hum surah pichli surah kar rahe hain, at takasur, फिर वल असर, या अल्लाह ताला हमेशा अल से कुछ शुरू करता है, या अगर उसकी ओथ लेता है तो वल से कहता है। यहाँ अल्लाह ताला ने अल क्यों नहीं यूज किया, अल वैल क्यों नहीं कहा, अल वैल कुल्ली हुमज़ति लुमज़ा क्यों नहीं कहा, वैल कुल्ली हुमज़ति लुमज़ा। सूरह स्टार्ट हो रही है with the word curse be upon those who are constantly doing humus and lumus, those who are humaza and lumaza, they are constantly humaza lumaza, aur unke upar curse bheji Allah ne, starting with that destroy ho jaye ye sab, destruction hai unke liye, commanding destruction for them. Ab fark kya hai, al wail agar Allah taala kehta to it would be a specific thing, अल वेल द कर्स, सो अल्लाह इज गिविंग अ स्टेटमेंट ऑफ द कर्स। ठीक है, देयर विल बी कर्स फॉर सच पीपल। लेकिन यहां अल्लाह ताला कहता है वाइलुल लिकुल्ली, तो दिस वुड बी अ स्पेसिफिक कर्स। ठीक है, स्पेसिफिक कर्स, तो वेल आप देखेंगे कि अल वेल और अल्लदी जमा अमालं व अददा, तो फिर वो इट वुड यू नो कोऑर्डिनेट, पर यहां वैल है और अल्लदी है, तो अल्लदी तो मींस दोस पीपल। ठीक है, लेकिन जब वैल इज विद अल्लदी, दैट मींस देयर इज मोर ओपननेस, मोर पीपल इन्वॉल्व्ड, मोर कर्स इन्वॉल्व्ड फॉर मोर काइंड ऑफ पीपल, सिर्फ हुमजा लुमजा नहीं है यहाँ। सो व्हाट इज द बॉटम लाइन ऑफ दिस, एनीवन, अब आपको मैं इसका निचोड़ बता रही हूँ ताकि हम अगली आयत की तरफ चलें इंशाल्लाह। तो एनीवन जो किसी को नीचे गिरा के बात करता है, जो तकबर से बात करता है, जो सिर्फ लोगों को क्रिटिसाइज करता है, जिसका टोन हार्श होता है, जो लोगों के बारे में कंसिडरेट नहीं होता, जो एटीट्यूड और बॉडी लैंग्वेज
में भी किसी को गिराने की कोशिश करता है, जिसकी जुबान से हमेशा लोगों की मजाक उड़ाता है और लोगों के बारे में ऐसी बात करता है जो उनके बारे में लोगों को, लोगों के दिलों से और आंखों से उसे गिराने की बात करता है, जो डिसरिस्पेक्टफुल होता है, जो इज्जत नहीं करता लोगों की और जो वल्गर बात करता है, ठीक है, ये सारे लोग इसमें आ गए अलवेल में, आई मीन वेल में। अगर अलवेल होता तो कोई एक कैटेगरी होती, लेकिन ये वेल है एंड अल्लदी है। तो कर्स अपॉन दोज हुआ ऑल दिस, जो मैंने अभी आपको सब कुछ बताया, इट इज लाइक कर्स अपॉन ऑल दिस। वी कम टू द सेकंड आया अल्लदी, अब वो लोग, अब अल्लाह ताला कह रहा है वेल, अब देखिए वेलुल्ली कुल्ली कर्स एंड डिस्ट्रक्शन एवरीबडी, कुल्लू इंसान, आपको पता है वर्ड कुल्लू इंसान, ठीक है। अब अल्लाह कह रहा है कि सारे लोग डिस्ट्रक्शन में हैं, सारे लोग फना हो गए, खत्म हो गए, डिस्ट्रॉय हो गए, उनके ऊपर कर्स कमांड हो गई अल्लाह की। अल्लाह इज कमांडेड कर्स अपॉन द हुमजात द लोमजात। तो एक तो ये आप अच्छी तरह से समझ लें, बैक बाइटिंग, यू आर ईटिंग पीपल्स फ्लैश, लोगों का आप गोश्त खा रहे हैं, ठीक है, और ये सारी चीजें आप कर रहे हैं। और फिर कहा अल्लदी, और वो लोग, और वो लोग जमा मालम व अददा, जो जमा कर रहे हैं माल को गिन गिन कर, अददा गिन गिन कर, सारा वक्त गिनते रहते हैं, सारा वक्त स्ट्रेटजी बनाते रहते हैं, सारा वक्त अपने खोल खोल कर देखते रहते हैं मेरे बैंक में कितने पैसे बचे, सारा वक्त चार्ट बनाते रहते हैं, प्लानिंग करते रहते हैं, ये इस महीने के लिए, ये इस साल के लिए, ये इसकी एजुकेशन के लिए, ये इसकी शादी के लिए, ये फलाने के लिए, घर बनाने के लिए, ये फला को डिस्ट्रॉय करने के लिए, जो भी है, ठीक है। अब वो क्या करते हैं, सारा वक्त प्लानिंग करते हैं, बार बार देखते हैं, एज इफ जैसे वो एक लतीफा भी था ना, कि नॉट लतीफा, इट्स अ स्टोरी, कि एक आदमी था जो रोजाना अपने पैसे गिनता था, रोजाना अपने पैसे गिनता था। तो उसको एक दिन उसके दोस्त ने पूछा कि तुम रोज पैसे क्यों गिनते हो, क्या तुम्हारे एक से दूसरे दिन गिनने से पैसे क्या एक्स्ट्रा काउंट हो जाएंगे, तुम किस लिए रोजाना ये टाइम वेस्ट करते हो। क्योंकि उसको यही होता था कि आज 200 हैं, शायद 201 होकर शायद मेरी गिनती में कुछ आगे पीछे हो गया हो, रोज गिनता था। ये वही लोगों का जिक्र है, वो हाथों से कैश लेके गिनता था। अब हम लोग यहाँ पर थाउजेंड्स और मिलियंस की बात करते हैं तो हम सारा वक्त बैंक स्टेटमेंट्स देखते रहते हैं, बैंक का सोचते रहते हैं, स्ट्रेटजी प्लान्स बनाते रहते हैं, इस अकाउंट में मेरे पास इतने, इस अकाउंट में मेरे पास इतने, इस अकाउंट में मेरे पास इतने, अब यहाँ से इतने आ रहे हैं, वहां से इतने जा रहे हैं, किराया यहाँ आ रहा है, डिविडेंड यहाँ आ रहा है, प्रॉफिट यहाँ आ रहा है, पता नहीं हम क्या क्या इकट्ठे करते रहते हैं। तो जमा कर रहे हैं मालम माल व अददा, और गिनते रहे, ठीक है। ये इसकी वर्बल एक्सप्लेनेशन थी। अब अल्लाह ताला कहता है तुम्हारे में दो ऐब हैं, हुमजा और लोमजा, यानी कॉन्स्टेंटली बैक बाइटिंग करना, लोगों को सामने से जाके कन्फ्रंट करके इंसल्ट करना, उनको नीचे गिराना, ठीक है, उनको झुकाना। और अब अल्लाह ताला कह रहा है और वो लोग जो माल इकट्ठा करते और गिनते रहते। आपको कोई कनेक्शन लग रहा है, अजीब बात नहीं लग रही, दो मिनट को दोबारा सोचिए। पहली आयत इज अबाउट बैक बाइटिंग, अबाउट द यू नो सिंस ऑफ द टंग, कि जो बैक बाइट करते हैं, कर्स करते हैं, लोगों को गिराते हैं और लोगों के ऑनर्स से खेलते हैं, उनको पीछे से स्टैप करते हैं, फिर आगे से भी उनको इंसल्ट करते हैं। बात तो उन लोगों की हो रही थी, तो यहाँ पे ये क्या कनेक्शन है कि दूसरी आयत इज अबाउट दोज पीपल हु आर कलेक्टिंग वेल्थ एंड ऑल द टाइम काउंटिंग वेल्थ, क्या कनेक्शन है। देखें, फिर मैं आपको, आपके माइंड को कहती हूँ, क्यों अल्लाह ताला कहता है कुरान में तदब्बुर करो, सोचो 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 क्या कनेक्शन है। सूरह तकासुर से मिलाइए, किसका जिक्र है, ग्रीडी लोगों का, जो माल गिनते हैं, जमा करते हैं और मांगते हैं और चाहते हैं। तो यहाँ पे उसका जिक्र है जो ग्रीडी है, माल जमा कर रहा है और इतना माल जमा करता है कि वो सब कलेक्ट करता है, उनको डिफरेंट खानों में डाल देता है,
या डिफरेंट अकाउंट्स में डाल देता है, उसकी डिफरेंट उसकी वो पोर्टफोलियोज बना लेता है कि ये मेरे घर का पोर्टफोलियो, ये दुकान बनाऊंगा, ये मकान बनाऊंगा, ये इस बच्चे को, ये उस बच्चे को, बीवी को तो बाहर निकाल के फेंक दूंगा इसको कि नो प्रॉब्लम। अब यहाँ ये सब कर रहा है, ठीक है। उसके बाद जब कोई क्रिटिसाइज करता है, जब कोई आके उसको कहता है कि तुम इतना माल जमा कर रहे हो, सही से हक की बात करता है, आमनु आमिल सालेहात व तवासु बिल हक व तवासु बिस सब्र। अब वो हक की बात करने जा रहा है इस आदमी से और कहता है कि तुम अपना माल इस तरह से होर्ड करने के बदले जिन जिन का हिस्सा है उनको दो, हकदारों को हक दो, और खर्च करो, खर्च करो, अपने पे भी खर्च करो और अपने आसपास वालों पर भी खर्च करो और इसको अल्लाह की राह में भी खर्च करो। तो जैसे ही वो देखता है कि मेरे माल जमा करने पर क्रिटिसिज्म हो रहा है, ये पूछ रहे हैं कि मैं कहाँ माल खर्च कर रहा हूँ और क्या कर रहा हूँ माल के साथ, तो वो फौरन हुमजात और लुमजात पर उतर आता है। टू हाइड हिज ओन वीकनेस फॉर द लव ऑफ वेल्थ एंड चिल्ड्रन ही विल पुट यू डाउन, ही विल इंसल्ट यू, ही विल स्पीक बैडली टू यू, he'll make no self worth of you because you have now come forward to remind him his duty. aapne kya kiya, aap iman laaye, amal saleh karne ke liye aapne amre maruf nahi anil munkir kiya, aapne jaake usko sahi baat samjhane ki koshish ki, usne aapko gira diya kyunki wo maal mein mashghool hai, uski tawajjuh uske maal aur uske bacche hain aur wo apne bachchon ko kitna kitna dega aur usko unko kahan kahan place karega, uski sari tawajjuh us taraf hai। माल और औलाद दोनों माल है, दोनों माल है, ठीक है। तो अब वो, और माल बहुत किस्म का माल होता है, सिर्फ माल हर किस्म की जायदाद, बैंक बैलेंस, जमीनें, मवेशी, जो भी आप बोले वो सब कुछ माल में आता है और औलाद भी माल में आती है, ठीक है, वो आपका माल है। अल्लाह सुबहाना व ताला इज कंडेमिंग सच पीपल, द वन हु इज कलेक्टिंग, the one who's gathering wealth, because he's worried what may happen in future. ab aap sochenge, hum to sab isiliye maal ikattha karte hain for the rainy day, up to the rainy day is fine, everybody should have some saving for the rainy days। hadith mein bhi nabi sallam ne farmaya, jab jabir radhiyallahu anhu guzar rahe the aur unhone kaha main apna sara maal dena chahta hu, तो उन्होंने कहा नहीं, यू कैन नॉट गिव, सो इसे मैं आधा देना चाहता हूं, तो उन्होंने कहा नहीं, तुम सिर्फ 1/3 दे सकते हो, क्यों कि तुम अपनी औलाद को किसी के आगे भीख मांगता हुआ मत छोड़कर जाओ, तो जस्ट दैट मच कि तुम्हारे बच्चे तुम्हारे पीछे भीख ना मांगे, इट डजंट मीन यू लीव पैलेसेस फॉर योर चिल्ड्रन, इट डजंट मीन यू मेक बिग बिग हाउसेस फॉर देम, it doesn't mean you live an empire for them that they don't work, then they will just udao everything। to yahan pe mujhe aapko ye samjhana hai ki allah condemns people who collect too much or gather too much। jahan aap collect too much karenge aur gather too much karenge, aapki wahin pe sari tawajjuh aapki maal aur jayadat pe aa jayegi, rishton se hat jayegi, aapko rishte bojh lagne lagenge, आपकी सारी तवज्जो आपके माल और मिल्कियत पर आ जाएगी, ठीक है, और आप पूरा टाइम काउंट करते रहेंगे, इसमें से इतना आता है, इस घर में से इतना मिलता है, उधर से किराया आता है, उधर से डिविडेंड आता है, उधर से प्रॉफिट आता है, फिर मैं इतना इतना दूंगा, फिर सब बस मेरे बच्चों को मिल जाए। तो योर वेल्थ एंड योर औलाद, योर वेल्थ एंड योर औलाद, अदर्स डोंट मैटर टू यू, ठीक है। देन ही स्पेंड्स हिज एंटायर लाइफ कलेक्टिंग वेल्थ, पूरी जिंदगी की जो जिद्दोजहद है, टाइम है, पूरी जिंदगी में जो आपको अल्लाह ताला ने सेहत दी है, जो एबिलिटीज दी है, जो काबिलियत दी है, पूरी मिला के आप बस पैसे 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 जमा कर लो, पैसे जमा कर लो, और हम हमेशा ये सोचते हैं मेरे लिए बस, मुझे रिटायरमेंट के लिए बस मैं पैसे जमा कर लो, रिटायरमेंट से पहले आप गुजर गए या रिटायरमेंट के फौरन बाद आप गुजर गए, जमा ही करते रह गए। मैंने लास्ट टाइम भी आपको ये बात बताई थी, क्या कुछ हम बनाते हैं और उसको कभी इंजॉय नहीं कर पाते,
बड़े बड़े घर मैंने देखे लोगों के। एक किसी के घर मैं विजिट करने गई, उनके पास बहुत खूबसूरत घर है माशाल्लाह अल्लाह मुबारक फी, और बहुत ही खूबसूरत सा स्विमिंग पूल भी है उनके घर में, और स्विमिंग पूल के आसपास भी इट्स वेरी ब्यूटीफुल लैंडस्केपिंग एंड एवरीथिंग, माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह उनको अच्छी तरह उस घर में, उस घर की आफियत और रहना नसीब करे। तो एनीवे हम वहाँ बैठे थे, तो मैंने ऐसे ही उनसे पूछा कि आप स्विमिंग करते हैं? तो उन्होंने कहा नहीं, कभी नहीं की। बनाया था बहुत शौक से ये स्विमिंग पूल कि मैं, मेरे घर में स्विमिंग पूल हो जहाँ मैं रोज स्विमिंग कर सकूं। लेकिन जब ये घर तामीर होके ख़त्म हुआ तो मुझे स्विमिंग मना हो गई, मुझे दिल का मर्ज हो गया है, तो मुझे मना है स्विमिंग करना कि आई मे डाई इन द वाटर, सो आई एम नॉट अलाउड टू गो इन टू द वाटर। एंड देन ही वॉज टेलिंग के ऊपर का जो हिस्सा है हमारे घर का, उसमें फला फला चीज़ें हैं, जो भी थी वो बता रहे थे कि उनके ऊपर वाले घर के हिस्से में क्या क्या है। पर कहने लगे कि मैं बहुत कम ऊपर जाता हूँ, कभी महीने दो महीने में एक चक्कर लगा लेता हूँ जस्ट टू सी फॉर द अपकीप, बट इट बिकम्स अ बर्डन फॉर मी टू अपकीप दिस प्लेस। अब आप सोचिए, सारी जिंदगी की जमा पूंजी उस घर में है एंड ही इज नॉट एबल टू एंजॉय, इट्स बिकम अ बर्डन फॉर हिम। एंड यू नो, टाइम टू टाइम आई एम श्योर वो थॉट उनके दिमाग में आता होगा कि कल मैं मर जाऊंगा एंड मेरे बच्चे तो इस पे राज करेंगे, पता नहीं बेच देंगे, फेंक देंगे, क्या करेंगे। डू यू हैव अ कंट्रोल ऑफ व्हाट विल हैपन आफ्टर यू? लेकिन जो इंसान जमा अमालम व अददा, काउंट कर करके गैदर करता है, वो ये सोच के गैदर करता है कि ये मेरे बुढ़ापे की सिक्योरिटी है, या आपके बुढ़ापे की सिक्योरिटी नहीं है। मुझे पता है ऐसे लोग जिन्होंने अपनी सिक्योरिटी के लिए बहुत कुछ जमा किया लेकिन उन्हें सिक्योरिटी नहीं मिल सकी, और मैं ऐसे लोगों को जानती हूँ जिनके पास कुछ भी नहीं था, कोई सिक्योरिटी नहीं थी, लेकिन उनको अल्लाह ने सिक्योर कर दिया फ्रॉम नथिंग, फ्रॉम नोवेयर। जिसको वो डिफेंड करना चाहेगा वेल से, उसको आप कर्ज कर नहीं सकते, डिस्ट्रॉय कर नहीं सकते। तो अल्लाह इज कंडेमिंग द वन हु इज कलेक्टिंग गैदरिंग वेल्थ बिकॉज ही इज वरीड अबाउट व्हाट विल हैपन इन फ्यूचर। ठीक है, दिस इज यू नो माय फंड फॉर दिस एंड दिस इज माय फंड फॉर दैट। हम लोग हमेशा नॉट जस्ट काउंटिंग बट क्रिएटिंग अ सेफ्टी नेट, वी आर क्रिएटिंग अ सेफ्टी नेट कि यू नो मुझे कुछ हो गया ना तो फिर ये है उसके लिए, ये मेरे बीमारी के लिए, ठीक है, और ये अगर मैं कलैप्स हो गया तो उसके लिए, हमारी सेफ्टी नेट है ये और कुछ नहीं है। ही स्पेंड्स हिज एंटायर लाइफ कलेक्टिंग वेल्थ, सो यू नो दीज आर ऑल ट्रिवियल प्रस्यूट्स। हमको नहीं पता हम कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। ट्रिवियल प्रस्यूट्स इज गैदरिंग मनी, फाइंडिंग फॉल्ट्स इन पीपल, and also feeling that this would be giving me security in the future. ab aap ye sochein ke ye do trivial pursuits hain jo allah taala ne yahan highlight kiye hain, ek finding faults in others and putting them down and insulting them, dusra gathering wealth aur jama karna, count kar kar ke usko jama karte rehna। और आपको पता है, मैं आपको एक बात की तरफ तवज्जो दिलाना चाहती हूँ। आपने सुना है लोगों को ये कहते हुए कि थिंक लॉन्ग टर्म, यू मस्ट थिंक लॉन्ग टर्म। आपको ये फाइनेंशियल स्कीम बता रहे हैं, थिंक लॉन्ग टर्म। इंश्योरेंस वाले क्या करते हैं, थिंक लॉन्ग टर्म। आपको हम ऐसी ऐसी स्कीमें बताएंगे कि आपको उधार में उलझा देंगे, आप उधार में फंस जाओगे, सब कुछ उधार पे ले लो। एक तो ये क्रेडिट कार्ड का चक्कर है, बहुत बड़ी लानत है ये, कि I mean, it is useful for many reasons. I'm not saying like that, but I'm saying when it's misused, it's a lana. It becomes a curse for us because it destroys people. मैंने लोगों को जेल जाते देखा है, मैंने लोगों को suicide करते देखा है, मैंने लोगों को मुल्क छोड़ के भागते देखा है सिर्फ इस बिना पर कि वो credit card defaulter हो गए थे। और कितने लोग जेलों में पड़े हुए हैं अभी तक for credit card default? क्यों? क्योंकि it gives you the promise to spend more than what you earn. Okay, and also it promises you a brighter future. Le lo, le lo, le lo.
ये भी ले लो, वो भी ले लो, तुम्हारे पास क्रेडिट कार्ड है ना, उस पर उधार से ले लो, उधार से ले लो। यानी ये सिस्टम हमें अपनी औकात, अपनी हैसियत से पांव फैला के रहना सिखाता है, ठीक है। और ये सबसे बड़ी लानत है, इसलिए कि अल्लाह ताला हमें चाहता है कि हम अपने चादर के हिसाब से पैर फैलाएं। अगेन आई वुड से सल्यूट टू माई फादर, मैं अल्लाह सुबहाना ताला उनको जन्नत अल फिरदौस अता करे और उनके ऊपर बहुत सारा रहम करे। एक बार बस उन्होंने मुझे ये कहा था कि मुझे आज तक समझ नहीं आया कि लोग ये इंस्टॉलमेंट्स पे चीजें क्यों लेते हैं और क्यों बेचते हैं। तो मैंने उनसे कहा कि उनके लिए इजी हो जाता है, उन्होंने कहा इजी नहीं हो जाता है, उनको उधार पे रहने की आदत हो जाती है। देखो बेटा, है तो ले लो, नहीं है तो उसकी उसकी आस भी मत करो, उसकी ख्वाहिश भी मत करो, बस समझो कि हम उस जुमरे में नहीं है कि वो चीज ले सके। लेना है तो पैसे जेब में रखो, जाओ और ले लो। और इस कदर उन्होंने मेरे अंदर ये बात बिछा दी कि मुझे याद है कि एक बार मैं ये बात पहले भी कर चुकी हूँ कि जब हमने गाड़ी लेने का फैसला किया था, तो ऑब्वियसली ये कार की ये जो स्कीम्स चलती हैं, कार लोन की स्कीम्स चलती हैं, और अगर आप कमर्शियल बैंक से लें और इस्लामिक बैंक से ना लें तो उसमें इंटरेस्ट इन्वॉल्व होता है। तो मैंने यही कहा था कि अगर आप ऐसी गाड़ी लेंगे तो मैं उस गाड़ी में नहीं बैठूंगी, मैं टैक्सी से आऊंगी जाऊंगी, क्योंकि जिसमें इंटरेस्ट इन्वॉल्व होगा उसकी बरकत चली जाएगी और मैं सेफ फील नहीं करती। कि जिसमें अल्लाह की बरकत शामिल नहीं हो, वो कितनी भी मजबूत गाड़ी होगी, मैं उसमें सेफ फील नहीं करूंगी। तो आपको बताने से मकसद ये है कि अगर आपके दिमाग में ये बात बैठ जाए कि जितना आपके जेब में है उतना खर्च करें और उतने अपने आप को एक्सपेंड करें, और नहीं है तो जरूरत भी उसकी हटा दें अपनी जिंदगी से, अनलेस खाना पीने की चीज हो कि आपको उसके बगैर गुजारा नहीं है, दवाएं हो जो आपके उसके बगैर गुजारा नहीं है, तो फिर तो आप हकदार हैं जकात के, जकात ले लीजिए, बुरा मत मानिए, फिर जकात ले लीजिए। लेकिन किसी तरह का उधार लेकर बच्चों को पढ़ाना, बाहर घूमने जाना, चीजें खरीदना, या अपने आप को किसी भी तरह से एक्सपेंड करना इज नॉट अलाउड। इट्स नॉट अलाउड इन इस्लाम, प्लीज, इट्स नॉट अलाउड इन इस्लाम। अल्लाह ताला बता रहा है कि ऐसे लोगों को अल्लाह ताला कहता है कि उनकी ये बुरी खसलत है, बुरी फितरत है, बुरी आदत है, ठीक है। और आप देखिए, अल्लाह ताला अमवाल नहीं कहता, माल कहता है, ठीक है। जब अल्लाह माल कहता है ना, अमवाल नहीं कहता, तो उसको अल्लाह ताला उस माल को गिरा रहा है आपके सामने, अल्लाह ताला उस माल की इंसल्ट कर रहा है कि इट्स वर्थलेस, जिसके लिए तुम इतने ख्वार हो रहे हो ना, ये वर्थलेस है। फिर अल्लाह कहता है नथिंग ऑफ दिस विल बेनिफिट हिम इन इमॉर्टल फ्यूचर। ये अब ये सूरह तौबा के अंदर एक आयत है जिसमें अल्लाह ताला कहता है ये जोड़ जोड़ कर ये सब रखता है माल अपना, किस लिए कि ये मेरी सिक्योरिटी होगा, ये मेरे आगे के दिनों में काम आएगा। उसे नहीं पता कि ये जिंदगी फना हो जाएगी और ये माल यहीं रह जाएगा, और आगे की जिंदगी में क्योंकि इसने ये माल अल्लाह की राह में खर्च नहीं किया, सही चीजों पर खर्च नहीं किया, तो जब ये अल्लाह के पास जाएगा तो ये माल इसके कोई काम नहीं आएगा, ये यही वेस्ट हो जाएगा। तो होगा क्या कि ये इसकी सिक्योरिटी एक्चुअली नहीं है, इसका फ्यूचर दुनिया में नहीं, आखिरत में है। ये किस फ्यूचर की बात कर रहा है, ये किस फ्यूचर के लिए परेशान है, इसका कंसर्न किस फ्यूचर पे है, यहाँ दुनिया के फ्यूचर पे? ये तो दुनिया का फ्यूचर खत्म हो जाने वाला है, आपका आखिरत का फ्यूचर हमेशा वाला है। तो उसके लिए आपने क्या तैयारी की है, उसकी क्या सिक्योरिटी आपने रखी अपने सामने, उसके लिए क्या जमा किया है आपने, ठीक है। तो द ग्रीड, तमा, लालच, दैट ऑल्सो फॉर योर सेल्फ इनकरेजेस सेल्फिशनेस, आपके अंदर सेल्फिशनेस क्रिएट करता है, ठीक है। क्या होगा आपको, आप और से और ज्यादा सेल्फिश हो जाएंगे, सिर्फ अपना सोचेंगे, अपने लिए जमा करना सोचेंगे, आप लोगों पे खर्च नहीं करेंगे, आप लोगों को नहीं देना चाहेंगे, आप सदका नहीं करेंगे, खैरात नहीं करेंगे, आप लोगों को तोहफे नहीं देंगे, आपको लगेगा मेरी मेरी ये जमा पूंजी में कुछ कम पड़ जाएगा, तो आप बहुत ज्यादा
अब मैं आपको बहुत एक ब्यूटीफुल एग्जांपल, डे टू डे एग्जांपल बताने वाली हूँ आजकल के जमाने का, जो आपको फौरन क्लिक करेगा। मैं आपको समझाती हूँ कि ये लालच और ये वेल्थ की जो है ना, ये इट्स लाइक अ दलदल, और इसकी वजह से इन्फ्लेशन है दुनिया में आ जाती है, वो मैं आपको बताना चाहती हूँ, जो कि एक कुफार सिस्टम में एम्बेडेड है, और इस्लाम इसको क्या करना चाहता है, किस तरह लेना चाहता है वो बताती हूँ। ये बहुत जरूरी नुक्ता है, बहुत जरूरी है हम सबको इसको समझना। आपको पता है, मैंने आपसे गाड़ी का जिक्र किया कि हम कार लोन लेते हैं, ठीक है। ऑफकोर्स इस्लामिक बैंकिंग की कार लोन इज टोटली डिफरेंट फ्रॉम द कार लोन टेकन फ्रॉम द कमर्शियल बैंकिंग, वो टोटली हराम है, एंड दिस इज हलाल बिकॉज इज बाइंग एंड सेलिंग। वी आर नॉट गोइंग इन इस्लामिक फाइनेंस राइट नाउ। आपको जब भी इसके बारे में पूछना हो, मे बी आफ्टर इस तमाम दुरूस खत्म हो जाएंगे, तो अल्हम्दुलिल्लाह आई एम सर्टिफाइड इन इस्लामिक फाइनेंस, ठीक है। तो मैं आपको इसके ऊपर जरूर समझाने के लिए तैयार हूँ। कभी भी आपको इस बारे में कुछ पूछना है, आई कैन गिव यू अ टॉक ऑन इस्लामिक फाइनेंस एंड हाउ इट वर्क्स एंड हाउ इट इज डिफरेंट फ्रॉम द नॉर्मल फाइनेंसिंग, ठीक है। अब हम आते हैं इस पॉइंट पर। देखें, आपको अगर वेस्ट में, इवन यहाँ पे होता है, पर मैं आपको वो एग्जांपल देती हूँ जो जनरली इंटरनेशनली दुनिया में होता है। आपको अब आप एक आदमी को घर लेना है, अब वो घर है 50,000 pounds का या $50,000 का, आपको जो करेंसी समझ आती है आप उसको दिमाग में रख लें, ठीक है। 50,000 pounds का घर है, आपने कहा कि मैं ये घर 50,000 नहीं दे सकती। अब आपको देखें, आप नहीं दे सकती तो क्यों ले रही हैं, किराए के घर में रहिए, किराया देती रहिए। लेकिन वो आपको देते हैं एक बेट, क्या आप चाहती नहीं है कि जो किराया आप दे रही हैं वही आप मंथली देती रहे, पर किराए किराए में आपका घर आपका हो जाएगा, तो अब आपको टेम्पटिंग लग रहा है। वाकई मैं तो जो किराया दे रही हूँ वो किराया देती रहूंगी, लेकिन ये घर मेरा हो जाएगा कुछ अरसे बाद। कितने अरसे बाद? 30 years के बाद। कंफर्म आप 30 years रहने वाली हैं, आपको पता है आप 30 years रहेंगी। कर्जे में डूब के मरना चाहती हैं, वो ध्यान नहीं गया आपका। आपको ओनरशिप मिल रही है घर की, टेम्पटेशन कहाँ है? ओनरशिप पर। यू विल बिकम द ओनर ऑफ योर ओन हाउस बाय जस्ट पेइंग रेंटल इनकम, और रेंटल इनकम कितनी आप दे रही हैं उसके ऊपर तवज्जो नहीं डाल रहे हैं, आपकी ओनरशिप पे तवज्जो है। आप ओनर बन जाएंगे एक घर की, सोच के देखिए, तो मॉर्गेज प्लान बनता है, ठीक है। अब जिसको नहीं समझ में आ रहा मॉर्गेज प्लान क्या है, फिर कभी जब इस्लामिक फाइनेंस का करूंगी तो आपको समझा दूंगी। एनीवे वो मॉर्गेज प्लान बनता है, 30 years, 20 years, 50 years के लिए वो मॉर्गेज प्लान बनता है, और जितने लंबे साल होते हैं कीमत उतनी बढ़ गई होती है। अब आपने 50,000 वैल्यू का घर मॉर्गेज पे लिया है, आप 30 years तक पेमेंट करती रही हैं, आपने कितने पैसे दे दिए अब तक? जब 30 years कंप्लीट होंगे आप तो बुढ़ी हो जाएंगी, वो घर तो आपके बच्चे मजे करेंगे, उनको ओनरशिप के साथ वो घर मिल रहा होगा, और कितने में? 150,000 pounds। आफ्टर 30 years यू हैव पेड, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द वैल्यू ऑफ द हाउस, वैल्यू ऑफ द हाउस मे बी 70, 80, 100, बट यू हैव पेड 150,000 pounds, ठीक है। जहन में रखिए फिगर्स, 50,000 pound का घर लिया, 150,000 pound आपने पे किए 30 सालों में, क्योंकि वो आपके ऊपर इंटरेस्ट लग रहा था, ठीक है। और जैसे जैसे कभी आपने इंटरेस्ट फेल हो गया दिया तो और भी बढ़ गया था। खैर, वो तो मैंने उधर तक नहीं गई हूँ, अभी तो मैं सिर्फ जो इंटरेस्ट बुक हुआ था उसी पे बता रही हूँ कि वो 150,000 pound का घर। अब जब आप वो घर बेचेंगे 30 years के बाद, तब आप 50,000 और 60,000 पे तो नहीं बेचेंगे ना, अब आप उसको ये सोचेंगे कि मैंने इसके 1.5 lakh pound दिए थे तो मुझे तो कम से कम उससे ज्यादा 2 lakh तो मिलना चाहिए। अब आपने वो घर को 2 lakh पे बेचा, और आपने कैसे बेचा? किसी को मॉर्गेज पे बेचा, उसने आपको 20 सालों में 2 lakh के बदले 2.5 lakh दिए, 3 lakh दिए। कल को जब वो बेचेगा वो 3.5 lakh पे बेचेगा। आप देख रहे हैं 50,000 pound के घर का क्या हो रहा है, घर भी वही है, जमीन भी वही है, सालों साल से उसको इंटरेस्ट पे बेच बेच के उसकी वैल्यू बढ़ाते जा रहे हैं, मॉर्गेज मॉर्गेज। बस तुम लोग हमेशा
उधार में डूबे रहो, उधारी जिंदगी गुजारो. These are the words my father used to say it so condescendingly that I never wanted to be one of those. I have never bought things on installments. मुझे डर लगता है, नहीं है नहीं लेती हूँ. और अगर ले लिया तो ये सोच के लिया कि कोई मजबूरी कोई प्रॉब्लम होगी तो ही, वरना I have never bought anything on installments. Never. I used to go looking for phones. Sometimes they would say कि अगर आपके पास अभी पैसे नहीं है. मुझे याद है मैंने 5 साल तक मोबाइल फोन नहीं बदला था, क्योंकि आई यूज्ड टू से जब मेरे पास पैसे जमा हो जाएंगे मेरे, तो मैं जाके एक साथ ही अपनी मर्जी का एक बार फोन ले लूंगी. मैं हर बार जाके हर लॉन्चिंग पे नए नए फोन देखकर आती थी और आ जाती थी कि नहीं, और वो लोग मुझे कैच देते थे. एतसलात में हमेशा स्कीम मौजूद है, आपको पता है, मुझे भी पता है. एतसलात में डू में ऑलवेज दिस स्कीम इज देयर. आप इंस्टॉलमेंट पे ले लें, हर महीने सिर्फ 100 दिरहम देना पड़ेगा, सिर्फ 200 दिरहम देना पड़ेगा, एंड दिस इज इंक्लूडिंग योर बिल. देखिए आपको फ्री कॉल के चार्जेस भी नहीं देने पड़ेंगे, आपको फ्री डेटा मिल रहा है, फ्री 100 कॉल्स 200 कॉल 1000 कॉल्स मिल रहे हैं आपको. मैंने उनसे कहा मुझे आप फ्री सब कुछ दे दें, मैं उधार का फोन नहीं यूज करूंगी, फोन हो तो मेरा हो. आई डोंट वॉन्ट दिस फोन टू बी पार्टली एतसलात फोन. ठीक है कि कल को मुझे कुछ हो जाए वो फोन लेने आ जाए. नहीं नहीं, मैं जब पैसे होंगे मैं पूरी कीमत पे अपना फोन ले लूंगी. उसने ये भी कहा पैसे करें आधे अभी दे दीजिए, आधे बाद में दे दीजिए. नहीं नहीं, जब मेरे पास पूरे हो जाएंगे तब जो भी फोन मिलेगा मैं ले लूंगी. नहीं, ये बहुत अच्छी ऑफर है, एकदम फ्री में जैसे मिल रहा है आपको, इतनी फ्री बंडल मिल रहा है. नहीं, बंडल फ्री मिल जाए, सब कुछ फ्री मिल जाए, जहां मेरे ऊपर उधार का लेबर लगेगा मेरे अब्बा जान की बात दिमाग में आ जाती, उधारी जिंदगी मत गुजार. है जेब में तो ले लो, नहीं है तो मत लो, मत सोचो उसके बारे में, तुम्हारे लिए नहीं है वो चीज. अल्लाह देना चाहता तो तुम पहले तौफीक देता, फाइनेंशियल तौफीक देता, नहीं है तो उसके बारे में मत सोचो, है तो जाके ले लो. इसको याद रखिए बात को कि इस्लाम में क्या हमारे लिए तरीका है. जैसे कुफार में ये मॉर्गेज सिस्टम है, इस्लाम में सदका जारिया का सिस्टम है. ये कुफार जो है ना वो मॉर्गेज जारिया करता है. पता चला, मैंने ऐसे लोगों को देखा है जिनके पेरेंट्स ने घर लिया 30 साल के ऊपर, माँ बाप किसी एक्सीडेंट में फौत हो गए, बच्चे बेचारे पढ़ रहे थे, मॉर्गेज उनके सर पे पड़ गया, और वो बैंक वालों ने उनको इतना सताया, फिर उनको वो इवैक्यूएशन नोटिस मिलता है ना कि आप छोड़ें घर इसको, जो आपके माँ बाप ने दिया है अब हम वो बेचकर उसमें से अपना मॉर्गेज का सब सामान पूरा करेंगे, आपको पीनट्स दे देंगे, आप यहाँ से निकलें. इवैक्यूएशन नोटिस भी आ गया, माँ बाप का बेचारों का घर था, उन्होंने उधार पे बच्चों को रखा, अब वो बच्चे निकाल दिए गए. यू नो दैट दिस हैपेंस, देयर आर सो मेनी मूवीज मेड ऑन दिस पर्टिकुलर प्रॉब्लम. लेकिन इस्लाम किस चीज को इनकरेज करता है, सदका जारिया को इनकरेज करता है. और सदका जारिया कैसे होगा कि हमें ये कहा जाता है घर बनाने की जरूरत नहीं है कि अपने बच्चों के लिए तुम घर छोड़कर जाओ, कहीं भी नहीं लिखा. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना घर बना के घर छोड़कर जमीनें छोड़कर नहीं गए थे अपने बच्चों के लिए. उन्होंने कहा एक मुसलमान तो एक ट्री भी प्लांट करता है ना, और वो ये सोच के करता है कि इसका साया लोगों को आराम देगा, तो जो इस घर के बाहर से गुजरेगा उस ट्री के नीचे रेस्ट कर सकेगा, कुछ देर आसान उसके लिए हो जाएगी कि वो गर्मी से सहारा लेगा एक शेड का, वो साया भी वो दरख्त भी सदका जारिया हो जाता है. तो इस्लाम हमें स्पेंड करने की, लोगों के साथ कंसिडरेट लेवल पर जिंदगी गुजारने की तलकीन करता है. जब हम होड करते हैं, घर पे घर बनाते हैं, फिर उन घरों पे हम झगड़े करते हैं, फिर वो जायदाद पे झगड़े होते हैं, मारा मारी हो जाती है, कत्लो गारत हो जाता है, रिश्ते टूट जाते हैं, क्या फायदा. ठीक है, तो यू हैव टू थिंक अबाउट, वी मस्ट थिंक ऑफ द सोसाइटी एट लार्ज, नॉट जस्ट आर इंटरेस्ट, आर चिल्ड्रन, आर वेल्थ. नो, वी हैव टू थिंक ऑफ द सोसाइटी एट लार्ज. और जब अल्लाह ताला कहता है ना अब ददा, देखिए अदद उर्दू का वर्ड है, आप भी जानते हैं मैं भी जानती हूँ, जो अरबी से लिया गया है. अदद कहते हैं काउंटिंग को, या नंबर को, या तादाद को. तादाद भी तो वर्ड फ्रॉम अदद आता है ना, लेकिन यह अददा नहीं लिखा. आपने नोट किया मैंने क्या पढ़ा, अददा,
अददा, जब शद्दा आता है ना अदद पर, दैट मीन्स गोइंग ऑन काउंटिंग लॉट्स एंड लॉट्स एंड लॉट्स टू काउंट, दैट्स कॉल्ड अददा, यानी इतनी तादाद कि आप काउंट करते जाओ करते जाओ करते जाओ, लॉट्स ऑफ इट. ठीक है, अब फर्स्ट आया इज ऑल अबाउट, इट्स ऑल अबाउट द एटीट्यूड टुवर्ड्स अदर्स, इट्स ऑल अबाउट आप कैसे दूसरों के साथ करते हैं मामला, कैसी बात करते हैं, कैसे उनके धज्जे उड़ाते हैं, कैसे आप उनके साथ यू नो उनकी डिसरिस्पेक्ट करते हैं या उनकी बदनामी करते हैं या उनकी हिबत करते हैं. सेकेंड आया जिसमें माल का जिक्र है, दैट इज अबाउट व्हाट ऑक्यूपाइज यू मोस्ट ऑफ द टाइम अदर देन टॉकिंग बैड अबाउट अदर्स, व्हाट्स ऑक्यूपाइंग यू फॉर योर सेल्फ. दूसरों के बारे में तुम बात करते हो, इंसल्ट करते हो, हिबत करते हो, स्लैंडर करते हो उसको, अपने बारे में तुम किस चीज में कॉन्स्टेंटली बिजी हो, पैसे गिनने में, जमा करते जाते हो, गिनते जाते हो, जमा करते जाते हो, अब मुझे इतने चाहिए उसके लिए, इतने चाहिए उसके लिए, इतने चाहिए उसके लिए. लोग शादियों पे जिस तरह खर्चा करते हैं, दे विल सेल देयर हाउसेस, अपने प्रॉपर्टी बेचकर, जायदाद बेचकर, उधार लेकर, जेवर बेचकर, क्या क्या करके शादी का तमाशा खड़ा करते हैं. किस लिए, किस लिए है, पैसे जेब में हैं, जितने हैं उतने में कर लो, नहीं है मस्जिद में निकाह करो, बच्ची को घर भेज दो. देयर इज नो नीड टू मेक अ तमाशा आउट ऑफ इट, लोगों से उधार लेके और ये सब के, ये भी चाहिए मुझे, वो भी चाहिए, ये भी करना है, वो भी करना है, हसरतें इतनी कि हर हसरत पे दम निकले, मेरे अरमान इतने हैं कि हर अरमान पे दिल पिघले. ऐसा ही है इंसान, अपनी ख्वाहिशों का गुलाम, और हम ये पहचानते नहीं हैं, हमें इस बात की पहचान आती ही नहीं है कि हम अपनी ख्वाहिशों के कितने गुलाम हैं, क्योंकि हम इसे अलग से देखते हैं, क्योंकि मेरी कमजोरी है ना तो मैं इसे देखती ही नहीं हूँ. मुझे दूसरों की कमजोरियों से फुर्सत मिले तो अपनी कमजोरियां देखूं. तो ये हम कर रहे हैं, ये हमें अपने गिरेबान में झांक कर देखना है. ठीक है, तो द फर्स्ट टू आयाज व एक्शंस. ठीक है, दोनों आयाज में एक्शंस हैं. भाई लुल्ले कुल्ले हुमजत लुमजा, अल्लाह ने कमांड किया, अल्लाह ने हुक्म दिया है कर्ज का उनके लिए जो हुमजा हैं, लुमजा हैं, अल्लदी मालं व अददा, अल्लदी जम्मा मालं व अददा, जो जमा करते हैं उसमें जम्मा है, यानी करते रहते हैं करते रहते करते रहते हैं और गिनते रहते हैं गिनते रहते हैं गिनते रहते हैं उनके लिए. तो ये दो एक्शंस हैं, दोनों आयत में एक्शंस हैं, ये जो यूं करते हैं और यूं करते हैं और यूं करते हैं. अब थर्ड आयत में क्या है, थर्ड आयत कहती है यह सबु अन्न मा लहू अखलदा. ये है पॉइंट, व्हाट्स इनसाइड देम. अब अल्लाह ताला ये बताना चाहता है कि लोगों के ये बाहर के एक्शंस तो तुम देख रहे हो, ठीक है, इनके अंदर क्या है, व्हाट डज ही थिंक कीपिंग दिस वेल्थ इन हिज हैंड्स, व्हाट विल इट गिव हिम एवरलास्टिंग हैप्पीनेस. हमारे हाथ में पैसे होते हैं तो हमको लगता है हमारे पास सब कुछ है, और लोगों को लगता है कि मेरे पास इतने होने चाहिए तो मैं बहुत सिक्योर फील करता हूँ. दे हैव अ सिक्योरिटी विद मनी. ठीक है, एक बच्चा है जो मुझे बताता है, नहीं एक आदमी है जो मुझे बताता है कि जब वो बच्चा था तो वो अपने अब्बू के अक्सर वॉलेट निकाल के चेक करता था. अगर उसकी वॉलेट में, उसके अब्बू की वॉलेट में पैसे होते तो वो खुश हो जाता, और अगर उसके अब्बू की वॉलेट में पैसे नहीं होते तो वो उदास हो जाता था. वो सोचता था आज मेरे अब्बू गरीब हो गए. तो उसने अपने अब्बू का वॉलेट चेक कर करके अपने जहन में पैसे को सिक्योरिटी से जोड़ दिया. उसके हिसाब से वो इसी सोच पे बड़ा हुआ है कि जेब में पैसे हैं तो सिक्योरिटी वाला डिप्रेशन है. ठीक है, अगर मेरे पास पैसे नहीं है तो फिर मैं डिप्रेस्ड हूं. सुभान अल्लाह, एक पॉइंट पे मेरे साथ ऐसा हुआ
तो मैंने सिर्फ बैठ के ये कहा अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला मुझे बिल्कुल फिक्र नहीं हो रही है, होनी चाहिए शायद दुनिया के हिसाब से, पर मुझे फिक्र नहीं हो रही है क्योंकि मैं देखती हूँ कि परिंदे घर भूखा नहीं जाते, निकलते हैं भूख से पर उनको कहीं ना कहीं दाना मिल जाता है। चींटियों को देखती हूँ वो भी अपने बिल में जाती हैं, कुछ मुंह में रखकर निकलती हैं, पता नहीं कहाँ से कुछ मिल जाएगा और किसी ना किसी के हाथ से कुछ गिरी जाता है और वो क्रम उसके नसीब में होता है, तो मेरे क्रम्स भी मुझे मिल जाएंगे, किस लिए फिक्र करूँ। अल्लाह अपने रास्तों से फराहम करता है। ये इनसिक्योरिटी तब आती है जब आप बचपन से अपनी सिक्योरिटी को पैसों के साथ जोड़ देते हैं, तो आपकी सिक्योरिटी पैसे बन जाते हैं, जायदाद, माल, मिल्कियत, बच्चे। आपको लगता है अगर मुझे बच्चे छोड़ देंगे तो मैं इनसिक्योर हो जाऊंगा, तो बच्चों को पकड़ने के लिए आप सबको छोड़ने को तैयार हो जाते हैं, आप लोगों से रिश्ता तोड़ देते हैं, बच्चों को पकड़ने के लिए, बच्चों को अपने साथ रखने के लिए आप रिश्ते तोड़ देते हैं, आप अपनी माल को पकड़ने के लिए आप रिश्ते तोड़ देते हैं, क्योंकि आपको लगता है ये मेरी सिक्योरिटी है, यही मुझे बचाएगा। लेकिन ये नहीं बचाता, ये किसी को नहीं बचाता। तो अल्लाह ताला यहाँ क्या बता रहा है कि ये माल जो ये जमा करता है, देखिए ये वर्ड्स क्या है, यह सबू, और ये सोचता है, ठीक है, ये क्या सोचता है कि ये माल मेरे पास हमेशा रहेगा और मेरी सिक्योरिटी करेगा। अभी किस तरह है ये वर्ड्स मैं आपको समझाती हूँ। यह सबू है, अल्लाह ताला कहता है कि यह सब कहते हैं, और सबू यानी किसी चीज का सोचना या आपका किसी चीज में बिलीव रखना, यानी आपका आपका आपकी ऑब्जर्वेशन है या आपका बिलीफ है, आपका ओपिनियन है, ठीक है, उसको यह सबू कहते हैं। यह सबू अन्ना इंडीड मा लहू, अब अल्लाह ताला क्या कह रहा है, उसका वो माल जो वो गिन गिन के रख रहा है, जमा कर रहा है, वो औलाद जिसको वो गले से लगाए बैठा है, वो समझता है अखलदा ये मेरे साथ हमेशा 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 रहे, ये मुझे हमेशगी की तसल्ली देंगे, ये मुझे हमेशगी की सक्सेस देंगे, ये मेरे हमेशगी की सिक्योरिटी है। अखलदा, आपको पता है अखलदा कहाँ से आता है वर्ड, खालिदीना फीहा अबदा, और वो रहेंगे हमेशा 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 के लिए, तो खुलद इज फ्रॉम दैट, आई हैव एक्सप्लेन दैट टू यू इन द लास्ट सूरा आल्सो। तो क्वेश्चन इज व्हाई डू पीपल वांट मनी और रन आफ्टर मनी। सी यू नीड मनी फॉर यूज, यू नीड मनी फॉर द रेनी डे, यस यू नीड मनी टू लिव, बट व्हाई डू यू रन आफ्टर इट, व्हाई डू यू वांट सो मच मोर, यू नीड टू फिनिश योर नीड बट व्हाई डू यू नीड सो मच मोर। आपको पता है ये जो प्रॉब्लम है ना, कि हम जब मनी से अपने सिक्योरिटी को बांध लेते हैं, सुभान अल्लाह, सच एन एप्ट सूरा दैट वी आर डूइंग टुडे। कल मिस्टर थैयल, हु वाज आल्सो अ वेरी प्रॉमिसिंग बिजनेसमैन इन दुबई, दुबई में बहुत बड़ा बिजनेसमैन था मिस्टर थैयल, ही इज फ्रॉम साउथ इंडिया, केरला, मेडोज में उसका घर था, उसने कमिट सुसाइड किया, उसको शायद इन इन कंडीशंस में कोई फाइनेंशियल लॉस हुआ होगा, लेकिन फिर भी ही वाज नॉट फाइनेंशियली डाउन और एनीथिंग, अल्हम्दुलिल्लाह ही हैज मेनी बिजनेस इंटरेस्ट्स, ठीक है। और इससे पहले भी एक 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 केरलाइट बिजनेसमैन था, उसने भी ऑफ कोर्स फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स की वजह से, यू नो पीपल स्टार्ट फीलिंग इनसिक्योर, दे कमिट सुसाइड। क्यों? पैसों के लिए आप सुसाइड कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि उधार पे सब कुछ कायम किया ना आपने, अब उधार इतना बढ़ गया कि आपसे बर्दाश्त नहीं हो रहा कि मेरी बदनामी हो जाएगी, क्योंकि अब मेरी सिक्योरिटी चली गई है, और क्या होगा क्या होगा, कल का क्या होगा कल का क्या होगा, हम फ्यूचर की फिक्र में सुसाइड कर लेते हैं, इसलिए कि हमने सोचा था ये अखलदा है। यह सबू अन्न मा लहू अखलदा, ये अखलदा इज अ प्रॉब्लम, ये माल लहू अखलदा इज अ प्रॉब्लम। तुमने सोचा ये माल तुम्हारे साथ हमेशा रहेगा, तुमने सोचा हमेशा ये तुम्हारी सिक्योरिटी बना रहेगा। व्हाई डू यू थिंक पीपल आफ्टर रिटायरमेंट गो इनटू डिप्रेशन, बिकॉज सडनली वो तनख्वाह आनी बंद हो जाती है, कोई आदमी रिटायर हो जाए या किसी का जॉब चला जाए
या किसी का बिजनेस डाउन हो जाए, जब उसे एक आदत होती है कि मुझे इतना पैसा हर महीने मिलता है, बिजनेस से मिलता है या तनख्वाह होके मिलता है, उसको एक आदत होती है कि मैं हर महीने इतने कमाता हूँ। अब सडनली अगर जॉब चला गया, बिजनेस बंद हो गया या आप रिटायर हो गए, तो आप डिप्रेशन में चले जाते हैं कि अब सिर्फ पैसा जा रहा है, आ कुछ नहीं रहा। और एक आदमी को ये फील होने लगता है मैं कमा कुछ नहीं रहा हूं, पहले तो मैं 40,000 कमा रहा था और 20-25,000 मैं खर्च भी कर रहा था, लेकिन हर महीने फिर आ जाते थे ना, अगर मैं 40 भी खर्च कर लेता था तो। अब तो सिर्फ 20-30,000 जा रहा है, आ रहा कुछ नहीं, तो आप परेशान हो गए। आपको अल्लाह पे भरोसा नहीं कि राज़िक वो है? अब तक भी तो उसी ने तुम्हें दिया। बार बार कुरान कहता है वो माल जो तुम्हें मैंने दिया, तुमने क्या सोचा तुम कमा रहे थे? अगर अल्लाह तुमसे कमाने की तौफीक ले लेता तो तुम कमा सकते? तुम्हारे हाथ पैर तोड़ देता तो तुम कमा सकते? कैसे तुमने सोचा वो माल तुमने कमाया है? तौफीक दी है तुम्हें अल्लाह ने कमाने की, तो अल्लाह ने वो माल तुम्हें दिया था, और अल्लाह वो तुमसे माल ले भी सकता है, और अल्लाह वो माल जब चाहे रोक सकता है। तो उसने तुम्हें रिटायरमेंट पे रोक दिया या बिजनेस डाउन करके रोक दिया या तुम्हारी जॉब चली गई, तो क्या हुआ? Why worry about tomorrow? Tomorrow is not in your hands. It's in Allah's hands. It was never in your hands. और जो माल तुमने कमाया वो अखलदा नहीं है, तुम्हारी फ्यूचर सिक्योरिटी नहीं वादा करता। It does not promise you a security for future. Why do you connect it? Why do you connect it? It's for spending. स्पेंड करो, जो दिल चाहता है ले लो, खा लो, पहन लो, ओढ़ लो, हाँ अपनी चादर से ज्यादा नहीं। जब नहीं है तो मत स्पेंड करो, जब है तो अपने दिल की मर्जी से स्पेंड कर लो। इसराफ मत करो, फेंको नहीं, इसराफ मत करो, लेकिन जो जरूरत है, जो तुम्हारा दिल चाहता है, अपने दिल को मारने की जरूरत नहीं। जो दिल चाहता है खा लो, जो दिल चाह रहा है पहन लो, यूज कर लो, यूज कर लो, होर्ड नहीं करना है, यूज करो, ठीक है? तो यहाँ क्वेश्चन आता है, why do people run after the wealth? People get suicidal if business loss or saving lost or retirement. आपको पता है इन वजूहात से जब लोगों के बिजनेस डाउन होते हैं, घर तबाह हो जाते हैं। I mean not in the destructive of the house fall, but families जुदा हो जाते हैं, relationship टूट जाते हैं, क्योंकि जिसको लॉस होता है ना, जिस आदमी को, वो अपने घर वालों को, स्पेशली बीवी को बोझ समझने लगता है। उसको लगता है कि अब क्या इसको कपड़े भी दिलाने, खाना भी खाएगी, क्या क्या खा रही है, ये कितनी ग्रोसरी ला रही है, ये क्या कर रही है। आपका सारी तवज्जो हर माइन्यूट खर्चे पे आ जाती है, यू बिकम पेटी एंड देन यू आर ऑलवेज डिप्रेस्ड, सो एवरीथिंग अनॉयज यू, ठीक है? तो इस तरह रिश्ते खराब हो जाते हैं। किस लिए? परेशानी ऑफ टुमारो, परेशानी ऑफ द वेल्थ गोइंग आउट ऑफ योर हैंड। और ये इट्स अ रिलेशनशिप ब्रेकर, द रिटायरमेंट एंड द वरी अबाउट फ्यूचर एंड अबाउट हाउ यू वुड इन्वेस्ट और गेट द बेनिफिट ऑफ योर वेल्थ इन द फ्यूचर, ठीक है? और हमेशा आदमी यही चाहता है कि अगर उसकी सारी फोकस उसकी बीवी में होती तो वो चाहता है सब कुछ मुझे बीवी को देना है, बच्चों को कुछ ना मिले। या अगर वो बच्चों से अटैच्ड होता है तो कहता है बच्चों को मिल जाए, मेरी बीवी को कुछ ना मिले। आइदर वे उसका बैलेंस खराब हो जाता है, उसकी सारी सोच समझ दूर हो जाती है, क्योंकि उसने देखा वेल्थ आते आते रुक गई है, अब मैं क्या करूं, एज इफ कि वो सिक्योरिटी थी उसकी, ठीक है? सो पीपल स्टार्ट बिल्डिंग मॉन्यूमेंट्स व्हेन दे हैव अ लॉट ऑफ वेल्थ। जो लोग कुफार के लोगों की बात कर रही हूँ, अब तो खैर मुस्लिम ममालिक में भी ये होने लगा है, पर इसकी तरफ तवज्जो दिलानी जरूरी है कि हम कैसे सोचते हैं कि माल अखलदा है या हमारे फ्यूचर की सिक्योरिटी है। इस तरह से कि हम माल को खूब जमा करते हैं और जब बनने लगते हैं तो हम कहते हैं मेरे नाम पे एक मॉन्यूमेंट बना देना, मेरे नाम पे ताजमहल बना देना, मेरे नाम पे एक एक बहुत बड़ी बिल्डिंग बना देना, उसमें मेरा नाम लगा देना, ताकि लोगों को याद रहे कि कोई दुरे शवार थी। और फिर क्या, ये मॉन्यूमेंट तो गिर जाएगा, जब दुनिया फना होगी तो ये सब गिर जाएगा,
किस लिए तुमने इतने बड़ी बड़ी मॉन्यूमेंट्स बनाए हैं, क्या बताना चाहते हो? कि ये सिक्योरिटी है कि लोग तुम्हें पीछे तुम्हारे याद करेंगे? अच्छे अमाल छोड़ के जाओ, वो याद करेंगे। ये सब चीजें तुम्हारी याद कितने दिन करेंगे लोग? सो पीपल स्टार्ट बिल्डिंग मॉन्यूमेंट्स। एंड सूरह हूद में कौम हूद ने ये किया था, बड़े बड़े पिलर्स बनाए थे, बड़ी बड़ी चीजें बनाई थी कि लोग उनको याद करेंगे कि वो क्या लोग थे। सब फना हो गया। अल्लाह ताला इसी में हमें सबक दे देता है। सो देयर इज आइदर डिजायर टू मेक मॉन्यूमेंट्स और डिजायर टू बिल्ड इन योर आखिरा। तो डिजायर अल्लाह ने डाला है, अब इट ऑल डिपेंड्स कि तुम्हारा किस तरफ रुझान है, उस तरफ डिजायर तुम्हें आएगा। अगर तुम्हारा रुझान दुनिया की तरफ है, फोकस दुनिया की तरफ है, इस माल की तरफ है जो तुम दुनिया में कमा रहे हो, तो तुम्हारा रुझान इस तरफ होगा कि मैं ये बना लूं, वो बना लूं दुनिया में, बस दुनिया में कुछ ना कुछ बनाने का तुम्हारा फोकस आ जाएगा। या तुम्हारा डिजायर होगा कि मैं आखिरत में महल बना लूं। अगर तुम्हें आखिरत में महल चाहिए तो तुम्हें दुनिया में वो तगोदो, वो दौड़ धूप करनी है जिसमें तुम्हें आखिरत में महल मिल सके। ठीक है? सो The desire is there, but it all depends on where you want to invest, where you have the focus. So it's just like Allah has given us the desire to hear a melody. हमें एक tune या एक musical mind और heart है हम सब के पास, ठीक है? अब inclination तो है, लेकिन अगर किसी का music में दिल लगता है तो फिर music में दिल लगेगा, Quran में नहीं लग सकता। और जिसका Quran में लगेगा उसका म्यूजिक में लग ही नहीं सकता, क्योंकि म्यूजिक आते ही कुरान की सारी जो किरत और वो जो मेलोडी है वो चली जाती है। तो वन हैज टू बी वेरी केयरफुल अबाउट दैट। सो देयर आर टू टेम्पटेशंस, अल्लाह ताला इधर बताता है कि देयर आर टू टेम्पटेशंस, वन इज दुनिया एंड वन इज वेल्थ, सॉरी वन इज वेल्थ एंड वन इज चिल्ड्रन, सॉरी देयर आर टू टेम्पटेशंस ऑफ दुनिया जिसके बारे में अल्लाह आइडेंटिफाई करता है, माल और औलाद। ठीक है? नाउ सम पीपल इनकरेज टू गेट मोर टू प्रूव अल्लाह लव्स यू। आपसे लोग कहेंगे कि देखो अल्लाह ने तुम्हें दिया है इतना कुछ क्योंकि अल्लाह तुम्हें चाहता है। तुम्हें अल्लाह ने घर दिया है, अभी ट्रंप को क्या कुछ दिया है, क्या अल्लाह ताला बहुत चाहता है ट्रंप को? ही इज अ बिलियनर इवन नाउ, नो मैटर हाउ उसको शायद वो पॉपुलर नहीं है और जो भी है, ठीक है, ही स्टिल अ टाइकून। उसके पास क्या नहीं है और वो क्या नहीं हासिल कर सकता है अपने दौलत और माल से, ठीक है, तो क्या अल्लाह उससे बहुत राजी है? इज दैट व्हाट यू आर गोइंग टू कैलकुलेट? कि अगर मेरे पास बहुत माल है, बहुत बड़ी कोठी है, बहुत बड़ी गाड़ियां हैं और मेरे पास हर चीज लेने के लिए मिल्कियत है, तो क्या मैं अल्लाह की बहुत पसंदीदा हूं? तो फिर अपने आप को ट्रंप के बराबर में खड़ा कर दें, क्योंकि मेरे नबी के पास तो कुछ नहीं था, वो तो गरीब आदमी था। तो इस तरह से है। अच्छा, इफ्फत सजेस्ट कर रही है कि मैं बाकी दर्स नेक्स्ट टाइम खत्म कर लूं, एंड आई डोंट माइंड दैट। Okay, although very little was left, but then it can be too stretching for all of you, and I don't want to really make it too long. I wanted to do it 1 hour, and if please, I request you next time 1.5 hour ke baad mujhe choti si notification de de, theek hai? I'll appreciate that, because I need that notification ke maine 1.5 hour kar liya hai, so I'll always wrap up and I can do it in another session. Ye sari aakhri ki suras bahut detail talab hain, inhe samajhna hai, इनको अपने अंदर हमें अच्छी तरह से मिला के रखना है हमारे दिल में, क्योंकि यही तो सूरह हैं जो हम अक्सर पढ़ते हैं अपनी नमाजों में। हमें तो पता होना चाहिए एक एक लफ्ज हमें किस तरह अफेक्ट करता है। इस वजह से इंशाल्लाह, या ओके, इफ्फत हैज अग्रीड टू रिमाइंड मी आफ्टर 1.5 hour नेक्स्ट टाइम, एंड इंशाल्लाह अब तो ये खैर 1.5 hour में खत्म हो ही जाएगी नेक्स्ट टाइम, क्योंकि अब थोड़ी सी रह गई थी। एंड जज़ाकअल्लाह खैर फॉर बीइंग विद मी, लिसनिंग टू मी। अल्लाह ताला आप लोगों को इसका अजर दे और मुझे इसका अजर दे जो भी मैं मेहनत करती हूँ। अगर इसमें कोई गलती थी तो मेरी गलती होगी, मेरी कमजोरी होगी, अल्लाह मुझे उसके लिए माफ़ कर दे। और अगर शैतान का फितना है तो अल्लाह हमें उससे बचा के रखे। और जो कुछ भी इसमें सही था, फ़ायदेमंद था, अच्छा था, जो हमारे दिलों में लगा, वो सब अल्लाह की तरफ से है।
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, और अल्लाह हमें इस काम को बेहतर तरीके से करने की तौफीक अता फरमाए, और आपका सुनना, मेरा कहना, हम सबका जुड़ना और अल्लाह को याद करना कबूल कर ले, और इसके बदले बहुत सारे खैर अता करे और हर शर से हमें बचा ले। अल्लाह में कुरान का पढ़ने समझने वाला, उस पर अमल करने वाला, आगे सही से समझाने वाला बनाए, और जो कुछ भी हम पढ़ें और समझें हमें याद कर दे और अमल आसान कर दे। आखिर दावाम अनिल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंता समीउन अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंता तवाबुर रहीम। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिही व सहाबिही अजमईन, व बारिक व सल्लम अलैहि।